Okay, so we had started the new chapter, chapter 9, that was the living organisms, characteristics and habitats. Now in this chapter, we are going to study about the different living organisms, creatures, whether they are plants or animals, their properties, their behavior, and their habitats. Now what is habitat? Habitat is the residence, the home, the place of living. So we are going to study about animals or organisms, their behavior and their places of residence, that is their homes. That means how they live in the places wherever they are found. So we will try to understand their relationship, their behavior and their relationship with the places that they are found, okay, which is called habitat. Now in the beginning we had studied a little about the different areas or geographical locations in our country. And what are the climatic situations there, what are the types of trees found there, what are the types of animals found there. We took some example of a place near the sea, a place in the desert, a place in hills and a place in plains. So we found that different animals, different plants and trees are found in all these places. You studied that in plains we see different type of trees. Even in plains at different places we find different type of trees and plants. Then if we go to a hill station we find totally different type of trees and animals. If we go to a desert, there we find totally different type of trees and animals. And if we go to a place near the sea, here we have taken example of Puri. So there also we see that the plants and the animals are very different. Also the surroundings, the environment in all these places is very different. Okay. So you studied that, for example, in deserts, we studied about camel, an animal found in the desert, and the plants like cactus, acacia, babool is called acacia in English. So we mostly find the trees of cactus and acacia in the desert, which are actually xerophytes. And in sea water, in sea, or if taking the example of sea, we studied that the plants and animals, they live in, they grow in water itself, which is saline. So they have, there also we studied about a fish which swims in the sea. So we studied their body structure is different. You studied that a camel, it has got some specific features in its body which helps it to live in the desert and survive and work efficiently in the desert. Whereas the fish, it has got body features which enables it to live and prosper in the sea, to live and survive in the sea. So its body shape, it helps it to swim fast, it breathes air from the water, the air which is mixed in the water. So we had studied about these things. Okay, where were we last? Next topic 9.3 start from. No, there, okay.
ओके क्यों नहीं करेगा, किया होगा, मेहनत किया होगा, अच्छा किया। यहाँ भी है बगल, इनका पता नहीं क्या रैंक आया, कह तो रहते कि अच्छा रैंक आने बोला है, पिछली बार भी किया था लेकिन रैंक इसका पीछे था थोड़ा, इस बार कह रहे थे कि और अच्छा। कि इसमें कोई वो नहीं है किसका बेटा है, कैसे परिस्थिति में है, जो मेहनत करेगा वो क्वालिफाई करेगा। इट इज़ ऑल बेस्ड अपॉन योर ओन इंडिविजुअल हार्डवर्क, योर इनिशिएटिव, तो इट डजेंट डिपेंड, सक्सेस नेवर डिपेंड्स ऑन फैसिलिटीज, सक्सेस डिपेंड्स ऑन वंस ओन डिटर्मिनेशन। सब फेल हो जाता है, कितना ही फैसिलिटी, करोड़ों का फैसिलिटी दे दीजिए वो कुछ नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो फैसिलिटी इज जस्ट फैसिलिटी, बट आफ्टर ऑल इट डिपेंड्स ऑन वंस ओन डिटर्मिनेशन, ए डिज़ायर टू कम्पीट, टू क्वालिफाई। और ज़्यादा जो है, देखिए आप लोग सोचते हैं ज़्यादा ऐसे ही बच्चे क्वालिफाई करते हैं बिकॉज दे हैव एन अर्ज टू गेट समथिंग, जिनको कुछ नहीं मिला है उनके पास ज़्यादा चाहत होती है कुछ पाने की, और जिनको ईश्वर ने पहले से बहुत कुछ दे रखा होता है उनके पास उतनी भूख नहीं होती है, उतनी चाह नहीं होती है पाने की। जो भूखा होता है ना उसको खाने की ललक जो होती है, जिसका पेट में कुछ खाना होगा उसको उतनी खाने की ललक नहीं होगी। ये ईश्वर ने इस तरह का बनाया, तो जिसके पास कुछ नहीं होता है उसे सबसे ज़्यादा उसके अंदर होता है कुछ पाने की चाह जो है, तो इसलिए वो आगे बढ़ता है। तो जिसको भगवान ने दे दिया है उसके पहले ही से ठंडाया रहता है आराम से, उसकी चाह उतनी मजबूत नहीं होती, और यहाँ सबको तो मिल नहीं सकता है, इट इज़ अ लिमिटेड कॉम्पिटिशन। तो जिसके अंदर ज़्यादा चाह होगी, जिसने अपने आप को तैयार किया होगा, संघर्ष किया होगा, वही पाता है। आप कह रहे ऑटो वाले का, ज़्यादातर ऐसे ही बच्चे क्वालिफाई करते हैं, जो डिप्राइव्ड फैमिली से होते हैं ज़्यादातर ऐसे बच्चे क्वालिफाई करते हैं, क्योंकि उसके अंदर कुछ, जिसको बहुत कुछ मिला हुआ वो तो अपना टाइम पास करता है, ठीक है, उसको तो होश ही नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं और क्या हमें जीवन में करना है। बहुत लोग तो टाइम पास के लिए तैयारी ये सब करते हैं, तो जिसको समझ होती है कि हाँ मुझे कुछ पाना है, अभी मेरे पास कुछ नहीं है लेकिन आगे मैं कुछ पाना चाहता हूँ, तो वो सीरियसली लगता है, तैयारी करता है, जो तैयारी करेगा क्वालिफाई करेगा डेफिनेटली, कोई दूसरा इसमें बात नहीं। बहुत लोग सोचते हैं ऐसा होता है, क्या कहें, दुनिया का ऐसा एक छलावा है कि सोचते हैं कि हम बहुत अच्छा सक्सेसफुल हैं, हम बच्चे को अपने बहुत फैसिलिटी दे देंगे तो उससे हो जाएगा, तो उससे नहीं होता है। आप लाख फैसिलिटी दे दीजिए, अगर उसमें उस चीज़ को करने की भूख नहीं है, उसकी चाह नहीं है, कोई फायदा नहीं। और फिर बात है कंपटीशन है, जो उस लेवल को पार करेगा, उस जो क्वालिफाइंग लेवल है उससे, क्योंकि मेहनत तो बहुत लोग करते हैं, ऐसा नहीं कि बाकी लोग मेहनत नहीं करते, लेकिन उस जो बैरियर को पार, उससे थ्रेशोल्ड से जो ज़्यादा करेगा तो वो क्वालिफाई के लिस्ट में रहेगा, नहीं तो अनक्वालिफाई के लिस्ट में रहेगा। ओके, सो वी वर सीइंग दैट इन डिफरेंट सराउंडिंग्स वी फाइंड डिफरेंट टाइप ऑफ फीचर्स, एनवायरमेंट इज डिफरेंट, द अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर इज डिफरेंट, टेम्परेचर्स आर डिफरेंट, दीज आर फिजिकल फैक्टर्स, सो एवरीथिंग इज डिफरेंट। सो नाउ वी हैड स्टार्टेड द सेकेंड टॉपिक, दैट वॉज 9.2, हैबिटैट एंड अडेप्टेशन।
वेट. सो हेयर वी टुक टू सराउंडिंग्स, वन वॉज सैलाइन सी एंड अदर वॉज डेजर्ट. अदर वॉज डेजर्ट. नाउ वी स्टडीड दैट. In the desert, the camel's body is modified to survive in the desert, and the fish, their body, जो है, it is suitable for living in sea. What was the last point that you have written? ओके ओके अंडरस्टूड. यू हैव ठीक ठीक ओके ओके. सो वी हैड स्टडीड अबाउट द कैमल इन द डेजर्ट. नाउ वी हैव टू स्टडी अबाउट द फिश. अबाउट द फिश इन द सी. राइट राइट लेट अस राइट. लेट अस स्टडी different varieties of eties varieties of fish full stop. So if you have seen an aquarium, you must have seen an aquarium. So there you see that there are many varieties of fish in that. At least 5 to 6 varieties necessary. Anywhere you go, there can be, if it is more large and more costly, then they will have much more variety. But at least whatever, at least it will have 5 to 6 types of fishes. So it is similar in representation to any pond or lake or a river or a sea. They have many varieties of fishes. Okay, it is a similar model, the aquarium. So in rivers or sea or lakes, we find different varieties of fishes, right? There are so many kinds of fish. There are so many kinds of fish, but they all have something common. About their shape. That is, all the fish, all the fish have streamlined shapes. Streamlined, एक ही word है. Streamlined shape, underlined करेंगे streamlined shape. Full stop. This shape helps them move. Inside water. Full stop. Fish have slippery scales on their bodies. Fish have slippery,
डबल पी ई आर वाई, स्लिपरी स्केल्स एस सी ए एल ई एस, मछली देखे हैं उसके ऊपर चिकना चिकना होता है परत टाइप का छोटा छोटा, हाँ दैट आर कॉल्ड स्केल्स। हाँ स्केल्स ऑन देयर बॉडीज ऑन देयर बॉडीज फुल स्टॉप। दीज स्केल्स प्रोटेक्ट द फिश and also help in easy movement through water full stop। We already studied D-I-E-D studied that fish have flat fins, fish have flat fins F-I-N-S and tails that help them to change directions and keep their body balance in water full stop। Gills G-I-L-L-S gills present in fish help them to use oxygen dissolved in water full stop। We see that the features of a fish help it to live inside water and the features of a camel help it to survive in the desert।
डेजर्ट, फुल स्टॉप। तो देखिए कैमल ऑलरेडी वी हैड स्टडीड, नाउ लेट अस स्टडी अबाउट द फिश। सो वी रोट दैट देर आर डिफरेंट वराइटीज ऑफ फिश बट ऑल ऑफ देम दे हैव समथिंग कॉमन अबाउट देयर शेप। वॉट इज इट? दैट एवरी फिश विल हैव अ स्ट्रीमलाइंड शेप, स्ट्रीमलाइंड शेप। यस यस, एनी फिश इट विल हैव शेप लाइक दिस, ओके, लाइक अ बोट। वाई? बिकॉज दिस हेल्प्स इन द मूवमेंट ऑफ वॉटर अराउंड देयर बॉडी सो दे कैन स्विम वेरी क्विकली, इट हेल्प्स देम इन ईजी। इस तरह का बॉडी और फिर इसके ऊपर स्केल्स होता है, देयर बॉडी इज कवर्ड विथ स्लिपरी स्केल्स सो दैट वाटर वाटर फ्लोज इजिली, देर इज नो फ्रिक्शन, देर इज नो फ्रिक्शन बिटवीन देयर बॉडी एंड द वाटर, अदरवाइज दे विल नॉट एबल टू मूव। सो देयर बॉडी इज कवर्ड विथ, यस यस, इट इज लाइक दिस, यस यस, हटा देते हैं। सो एंड इट इज मेड अप ऑफ स्केल्स। नाउ व्हाई स्केल्स, व्हाई नॉट अ कंटिन्यूअस लेयर? बिकॉज स्केल्स दे कैन बेंड इजिली, दे मेक द बॉडी ऑफ द फिश फ्लेक्सीबल, सो इट कैन इजिली चेंज इट्स बॉडी स्विंग फ्रॉम वन डायरेक्शन। तो स्केल होने की वजह से बड़ा फ्लेक्सीबल हो जाता है उसका बॉडी, प्रोटेक्ट। तो स्केल क्या करता है, एक तो उसकी बॉडी को प्रोटेक्शन भी करता है, कोई उसको आसानी से नुकसान बाहर से नहीं पहुंचा सकता है, वो स्केल थोड़ा कड़ा होता है, लेकिन साथ ही साथ चिकना भी होता है, स्लिपरी होता है, तो जिसकी वजह से पानी आराम से उसके ऊपर स्लिप कर जाता है, तो वो फिश जो है इट इज़ एबल टू मूव क्विकली इन द वाटर। यस यस, तो स्केल्स हो गया, स्ट्रीमलाइंड बॉडी हो गया, ऑल दिस दे हेल्प देम, दे प्रोटेक्ट देम ऑल्सो एंड दे हेल्प देम ऑल्सो टू मूव क्विकली इन वाटर। देन दे हैव फिन्स, फ्लैट फिन्स। यहाँ पर भी देखिए इस तरह का बताया था कि फिन्स होता है, जो यहाँ पर भी होता है इस तरह से, यस, एंड जो है इट इज इन देयर टेल्स ऑल्सो दे हैव फिन्स लाइक दिस, सो दैट हेल्प्स देम टू चेंज डायरेक्शन एंड ऑल्सो टू मेंटेन देयर बॉडी बैलेंस। वो उल्टा पलटा ना हो जाए तैरने में, जैसे तैर रही है वैसे रहे, तो फॉर दैट दे हैव टू सेट्स ऑफ फिन्स, वन एट देयर बैक एंड वन एट द टेल। सो ये फिन्स भी जो हैं, ये जो फिशेज को होते हैं या जो वाटर उनको होते हैं, ताकि वाटर में वो अपना बैलेंस भी मेंटेन कर सकें और तेजी से मूव कर सके या अपना तैरते हुए डायरेक्शन भी चेंज कर सके। सो दिस इज अनदर फीचर, दैट इज फ्लैट फिन्स एंड टेल्स। देन गिल्स, गिल्स कहते हैं फेफड़े, इट इज अ फॉर्म ऑफ लंग्स इन द फाउंड इन द मैरीन ऑर्गेनिजम्स। तो गिल्स होते हैं, तो वो गिल्स जो है इट हेल्प्स देम टू ब्रीद इन साइड वाटर। ये गिल्स होते हैं इनके, तो क्या होता है कि फिश जो है पानी, यहाँ पर इसके थोड़ा सा आप देखेंगे ऐसे कट गैप जैसा होता है फिश के इसके ऊपर, तो वहाँ से क्या होता है पानी एंटर करता है, पानी उसके शरीर में घुसता है और उसमें उस पानी में से इसका बॉडी जो है ऑक्सीजन खींच लेता है, चूस लेता है और बाकी पानी को फिर वैसे ही निकाल देता है। यस यस, इट इज मेड लाइक दैट। तो वो लगातार तैरते रहता है मुंह खोल के, उसके मुंह में पानी घुसता है और उस पानी में से जो है, देखिए फिश तैरता है तो मुंह खुला रहता है उसका, तो पानी अंदर जाता है उसमें से ऑक्सीजन खींच के फिर इससे निकल जाता है पानी बाहर गिल्स से जो। तो दिस गिल्स फीचर इट इज ऑल्सो अनदर स्पेशल फीचर ऑफ फिश विच हेल्प्स देम टू ब्रीद इन साइड वाटर। यस, यहाँ से निकल जाता है। ओके, सब छोटे छोटे पौधे होते हैं, बहुत छोटे महीन होते हैं नदियों में, समुद्र में, इन सीज, सो दे ईट देम, एनीथिंग द प्लांट्स और स्मॉल इंसेक्ट्स, वॉट एवर दे आर फाउंड, और आप ऊपर से कुछ गिराते हैं तो वो भी खाते हैं। ठीक है,
नहीं ओमनीवोरस नहीं है, ओमनीवोरस क्या कहेगा, उसको तो मिलता ही लिमिटेड है वहाँ पर, तो हाँ जो भी मिलता है वो खाता है। कहने का मतलब ये है कि सी में उसको जो भी मिल जाता है, प्लांट हो गया, कोई छोटा ऑर्गेनिज्म हो गया, कीड़ा मकोड़ा ये सब कोई हो गया, तो उन सबको खा लेता है मोस्टली, लेकिन प्लांट्स वो खाते हैं छोटे छोटे बिल्कुल, उनको प्लैंकटन्स कहते हैं, वी कॉल देम प्लैंकटन्स, वेरी फाइन प्लांट, वो काई की तरह, जैसे आप देखते हैं ना काई जम जाती है, उसी तरह से काई की तरह के प्लांट्स होते हैं समुद्र वगैरह में, तैरते रहते हैं या अंदर उसमें लटके रहते हैं। तो द फिश मोस्टली द ईट प्लैंकटन्स। ओके, सो वी हैव सीन दैट द फीचर्स प्रेजेंट इन द फिश, सो दे हेल्प देम टू लिव ईजिली, टू लिव एंड सर्वाइव इन द वाटर और सी। एंड सिमिलरली द फीचर्स ऑफ अ कैमल, दे हेल्प देम टू लिव इन द डेजर्ट। तो हम क्या देख रहे हैं कि फिश में जो फीचर्स हैं वो उसको पानी या समुद्र में रहने के लिए अच्छे से वो जी सके, उसमें ग्रो कर सके, उसके लिए उसको सुविधा करते हैं। और उसी तरह कैमल में जो फीचर्स होते हैं वो आसानी से डेजर्ट में सर्वाइव कर सके, ऐसा उसमें सुविधा करते हैं। ओके, तो यहाँ हमने सिर्फ दो एग्जाम्पल लिया दो अलग अलग जगहों का, एक सी में लिया फिश का और डेजर्ट में लिया कैमल का, ठीक है, राइट राइट, यस, नेक्स्ट पैराग्राफ। फुल स्टॉप। वी हैव टेकन ओनली टू एग्जाम्पल्स फ्रॉम अ वाइड वैरायटी ऑफ एनिमल्स। आज ईश्वर थोड़ा मेहरबान है, ठंडी हवा चल रही है, मच वाइड वैरायटी, वाइड मतलब बहुत भी होता है, हाँ, वाइड वैरायटी ऑफ एनिमल्स एंड प्लांट्स that live on the earth, full stop, in all this variety of organisms, comma, we find that comma, they have certain features that help them to live in the surroundings, in which they are normally found. Full stop. The presence
द प्रेजेंस ऑफ स्पेसिफिक फीचर्स स्पेसिफिक फीचर्स और सर्टेन हैबिट्स कॉमा विच इनेबल इनेबल एन ऑर्गेनिज्म an organism to live naturally in a place is called adaptation. Called adaptation. Adaptation को quote और underline करें. बहुत ही important term है biology में adaptation. Okay, now what is adaptation? अब इसको समझ लेते हैं. तो हमने दो examples लिया, एक फिश का और एक कैमल का, और हमने देखा कि उसकी जो कुछ बॉडी में फीचर्स हैं, उसका जो लिविंग का जो पैटर्न है, जो जीने का तरीका है, तो वो इस तरह का है कि वो उसको अपने अपने सराउंडिंग में, यानी फिश को सी में और कैमल को डेजर्ट में, वो अपना एक नेचुरल प्राकृतिक तरीके से जी सके, ग्रो कर सके उसमें, ठीक है, उसमें वो उसकी मदद करता है, ऐसे फीचर्स पाए जाते हैं. तो ये तो हमने दो एग्जांपल देखे, लेकिन अगर हम देखते हैं ध्यान से, इस अर्थ पर, हमारे इस पृथ्वी पर, प्रकृति में बहुत सारे वैरायटी हैं जीव जंतु पौधों के, प्लांट्स एंड एनिमल्स, एंड एवरी वन ऑफ देम हैज़ सर्टेन फीचर्स. उसमें कुछ ऐसे गुण होते हैं, लक्षण होते हैं, विच हेल्प देम टू सर्वाइव, टू लिव नेचुरली, टू लिव ईजिली इन देयर सराउंडिंग इन विच दे आर नेचुरली फाउंड. जहां पर वो प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, वहां जीने में उसको सुविधा हो, उस माहौल में जीने के अनुकूल, तो ऐसे लक्षण सभी जीव जंतुओं में, सभी पौधों में पाए जाते हैं, ठीक है, और इसी को हम कहते हैं अडेप्टेशन, अनुकूलन. अडेप्टेशन यानी कि जिस नेचुरल सराउंडिंग में वो पाया जाता है, वहाँ पर जीने के लिए, ग्रो करने के लिए, प्रॉस्पर फैलने और बढ़ने के लिए, उसमें कुछ ऐसे लक्षण, कुछ गुण पाए जाते हैं, कुछ उसकी आदतें ऐसी होती हैं, उस ऑर्गेनिज्म की आदतें, जीने का तरीका, जैसे खाने पीने, क्या खाता है, क्या पीता है, कैसे सोता है, कहाँ सोता है, ठीक है, बहुत सारी आदतें जो अपने क्रियाकलाप एक ऑर्गेनिज्म करता है, ठीक है, तो ऐसे उसकी आदतें पाई जाती हैं, ऐसे उसके बॉडी में कुछ ऐसे लक्षण गुण पाए जाते हैं, फीचर्स पाए जाते हैं, कि जो उसको प्राकृतिक रूप से जिस जगह वो पाया जाता है, वहाँ अपना एक नेचुरल लाइफ, एक प्राकृतिक जीवन वो जी सके. तो ऐसे गुणों का पाया जाना, ऐसे लक्षणों का पाया जाना, ऐसे आदतों का पाया जाना, इसी को हम कहते हैं अडेप्टेशन, अनुकूलन. दिस इज कॉल्ड अडेप्टेशन. सच फीचर्स, ओके, सच लिविंग हैबिट्स इन ऑल द ऑर्गेनिज्म
विच हेल्प देम टू लिव नेचुरली। यहाँ पर नेचुरल वर्ड जरूरी है, इसलिए कि आप पटना जू में जाइएगा तो बहुत अलग अलग देशों के जानवर यहाँ मिलेंगे आपको, ठीक है। तो सब जगह से उठा के जानवर को ले आते हैं लोग जूलॉजिकल गार्डन्स में, जू में, तो वो वहाँ किसी तरह से जीते हैं, वो उसका प्राकृतिक क्षेत्र नहीं है, नेचुरली वो वहाँ फाउंड नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि वो साइबेरिया का कोई अगर शेर है तो वो यहाँ प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, ठीक है। वो उसका अगर साइबेरियन टाइगर है, सपोज मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, कि अगर कोई साइबेरिया का बाघ है तो उसका प्राकृतिक क्षेत्र साइबेरिया है, पटना का या कलकत्ता का जू नहीं है। और वहाँ साइबेरिया में रहने के लिए वहाँ के मौसम, वहाँ की मिट्टी, वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ के ज्योग्राफी लैंड, उसके रहने के अनुसार उसके बॉडी में फीचर्स पाए जाते हैं, उसके जो है ऐसे आदतें पाई जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ उसको रखा गया है आर्टिफिशियली मानव के द्वारा, और हम थोड़ा बहुत ऐसा माहौल बनाने का कोशिश उसके लिए करते हैं जो उसके नेचुरल जो सराउंडिंग था उसके जैसा थोड़ा बहुत मिलता जुलता हो। ज़्यादा तो नहीं कर सकते हैं, साइबेरिया जैसा यहाँ ठंड तो नहीं, लेकिन हाँ उसको एसी वेसी लगा देते हैं कि थोड़ा ठंड लगे, ताकि वो एटलीस्ट लोगों को दिखाने लायक रह सके। तो यहाँ हम ध्यान रखें कि नेचुरल सराउंडिंग की बात कर रहे हैं, जहाँ वो नेचुरली पाया जाता है और उसका लाइफ भी नेचुरल होता है। क्या शेर और बाघ जू में नेचुरल तरीके से रहते हैं? नहीं रहते। उनको जो खिला दिया जाता है बेचारे वो भूख में इंतजार किए रहता है, कुछ मिलेगा कुछ मिलेगा। शेर क्या जंगल में इंतजार में रहता है कोई कुछ आके डाल देगा टुकड़ा मांस का? नहीं, वो है कि उसको जाके शिकार करेगा, इट विल हंट एंड किल एंड देन ईट, दैट इज द इट्स नेचुरल एक्टिविटी, नॉट वेटिंग फॉर इट्स फूड। और वहाँ वो कुछ और खाता है, यहाँ तो जो मिलता है बेचारा मुर्गा भैंसा का मांस वगैरह जो भी वो खा लेता है, और वहाँ उसको पर्टिकुलर जो जानवर को मार के खाता है उसी को खाएगा वो। आप जंगली शेर को देख के देख लीजिए, नहीं खाएगा ये सब, लेकिन अब यहाँ क्या करेगा, भूख के मारे उसको जो मिलता है खा के सर्वाइव करता है, ठीक है। तो हेयर वी आर टॉकिंग अबाउट द नेचुरल लिविंग और नेचुरल उसका सराउंडिंग। तो अपने नेचुरल, जहाँ जिन जगहों पर वो नेचुरली पाया जाता है, ऐसे जगहों में रहने के लिए उसके बॉडी में जो स्पेशल फीचर्स होते हैं या उसकी जो हैबिट्स होती हैं, कुछ फिक्स खास हैबिट्स आदतें होती हैं, इनका पाया जाना यही अडेप्टेशन कहा जाता है बायोलॉजी में, अडेप्टेशन, ठीक है। अनुकूलन यानी कि जहाँ रहना है, जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ, कहानी यही होती है सब। भाई शेर को जंगल में ही रहना है, ठीक है, जो जहाँ पाया जाता है उसको वहीं रहना है, जीना भी वहीं है मरना भी वहीं है। तो उसके अनुसार उसकी आदतें भी होती हैं और उसके बॉडी के फीचर्स भी होते हैं। जैसे आपने देखा कि अब ऊँट है बेचारा बहुत परेशान रहता होगा, इतनी गर्मी में उसको डेजर्ट में रहना पड़ता है, लेकिन क्या करेगा, जीना यहाँ मरना यहाँ, उसको डेजर्ट में ही रहना है। तो डेजर्ट में ही रहना है, उतनी गर्मी बर्दाश्त करते हुए भी जीना है वहीं पर बिना पानी के। तो क्या हुआ, उसकी टांगें लंबी हो गई धीरे धीरे, ताकि वो रेत की गर्मी से बचा रह सके। उसके बॉडी में इस तरह का हो गया, हम्प बन गया कि जिसमें वो पानी को स्टोर कर सके, पानी ना भी मिले तो किसी तरह बेचारा अपना जीव। तो ये समय के धीरे धीरे हो गया ओवर द जियोलॉजी, आज लाखों सालों में जब अर्थ पर धीरे धीरे सभी ऑर्गेनिज्म इवॉल्व किए, अर्थ भी अपना इवॉल्व किया, तो ये सबकी बॉडी में इस तरह के जो जहाँ था उसके अनुसार फीचर्स धीरे धीरे पाए गए। उसकी गर्दन लंबी हो गई, क्योंकि पेड़ होते हैं लंबे लंबे और उन पे पत्ते भी नहीं होते हैं, कांटे जैसे होते हैं, थोड़े बहुत पत्ते होते भी हैं तो बहुत ऊंचाई पर होते हैं कहीं कहीं, तो इसीलिए ऊँट की गर्दन बड़ी लंबी हो गई कि वो ऊपर से भी अगर थोड़े बहुत कहीं एक आध पत्ते मिल रहे हैं झाड़ी वगैरह के तो उसको खा सके, ठीक है।
फिर उसके आपने देखा कि उसके बॉडी से एक लिक्विड अंदर निकलता है ताकि उसको जो है कुछ उसके जो अगर खा लिया कांटा पाटा टाइप का चीज़ भी खा लिया तो वो आसानी से उसके पेट में चला जाए, पच जाए, कहीं गले नहीं, तो बहुत गाढ़ा जैसा लिक्विड उसके मुंह में निकलता रहता है, डस्ट उसके नाक में ना जाए इस तरह का रहता है, ठीक है, आँखें इस तरह की होती हैं कि आँख में उसके रेत नहीं घुसे, बहुत सारा फीचर्स है जो अभी हम नहीं पढ़े एडवांस में उतना। तो कहने का मतलब है कि ऐसे बहुत सारे फीचर्स उसके बॉडी में आ जाते हैं और उसके हैबिट्स में ऐसी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है, कि वो अपने नेचुरल सराउंडिंग में एक नेचुरल लाइफ अच्छे से गुजार सके। तो हर जीव में होते हैं इस तरह से, ठीक है। हाँ, जैसे आपने देखा कि डेजर्ट में कैक्टस प्लांट पाया जाता है, कैक्टस या बबूल, क्यों, कांटेदार पत्तियों वाले, कांटे वाले, क्यों, क्योंकि अगर पत्तियां होंगी तो पत्तियों में स्टोमाटा होंगे, छेद होगा, और छेद होगा तो पानी उनमें से उड़ जाएगा, एक तो पानी बेचारे को मिलना नहीं है मिट्टी से, थोड़ा बहुत पानी जो मिलेगा वो भी उड़ जाएगा तो वो जिएगा कहाँ से। तो इसके लिए उसने क्या किया, धीरे धीरे उसके पत्ते सिकुड़ गए और कांटे जैसे हो गए बिल्कुल, कि जिसमें न के बराबर छेद होते हैं, तो पानी का लॉस होता ही नहीं है पत्तों से, तो जितना पानी मिल रहा है कम से कम उसको वो चाहता है कि अपने अंदर समेट के रख सके। और उसी लिए आप कभी नागफनी के उसको काटिएगा पत्तों को या टहनियों को, या जैसे आप ये देखे होंगे इसको क्या बोलते हैं, एलोवेरा जो है, एलोवेरा इसका देखे हैं पौधा, नहीं देखे हैं, वैसे ही होता है, कैक्टस टाइप का होता है, एक लंबा सा उसमें पत्ते होते हैं बड़े बड़े, तो वो क्या होता है उसके अंदर वैक्स का कोटिंग होता है, जिसको आप लोग इतना पी रहे हैं लगा रहे हैं लोग शरीर में, वो वही वैक्स का कोटिंग होता है, नेचुरल वैक्स। किसी मौसम में लगा सकते हैं, तो वो वैक्स का कोटिंग है, और क्यों है, ताकि वो पत्ते में उसके पत्ते के कवर के स्किन के नीचे होता है वैक्स की तरह, ताकि वो जो भी पानी है उसके अंदर वो सूखे नहीं, उड़े नहीं ऊपर से, उस पानी को बचाए रखने के लिए मोटी फैट की परत होती है हर पत्ते में, तो उसका पत्ता खूब मोटा मोटा रहता है, उसको काटिएगा तो उसमें से चिपचिपा निकलता है, उसी को लोग लड़कियां आदमी सब लगाते रहेंगे पूरे शरीर में, वो उससे स्किन जो है आपका मॉइस्चर मेंटेन रहता है, चिकना बना रहता है, ठंडक भी लगती है। हाँ, तो वो ईश्वर ने उसको इसीलिए दिया, उसके स्किन के नीचे वैक्स का मोटा लेयर होता है, यस, टू प्रिजर्व द वाटर कंटेंट इनसाइड इट, और उसका इवेपोरेशन ना हो, सूखे नहीं, गर्मी का असर ना हो उसको। तो ये भी फीचर उसका एक अडेप्टेशन है, ताकि वो हाई टेम्परेचर में बिना कम पानी के भी वो सर्वाइव कर सके। समझ गए व्हाट इज अडेप्टेशन? हाँ, तो यही अडेप्टेशन है, द प्रेजेंस ऑफ, देखिए एकदम डेफिनेशन आपको लिखा हुआ है कि द प्रेजेंस ऑफ स्पेसिफिक फीचर्स, द प्रेजेंस ऑफ स्पेसिफिक फीचर्स और सर्टेन हैबिट्स विच इनेबल एन ऑर्गेनिज्म टू लिव नेचुरली इन अ प्लेस इज कॉल्ड अडेप्टेशन। ठीक है, समझ गए अडेप्टेशन क्या है? हाँ, आगे इसमें लिखेंगे, अडेप्टेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म्स differ depending on, अच्छा देखिए एक यहाँ पर चीज़ और आपको है छोटी सी बता देते हैं, बहुत ही मतलब, एक तो होता है कि आपने देखा, मैंने कहा कि लाखों सालों में, हजारों सालों में परिवर्तन होते हैं बॉडी में, जैसे ऊँट की गर्दन लंबी हो गई, ठीक है, जिराफ की गर्दन लंबी हो गई, ठीक है, इस तरह से। लेकिन कुछ होते हैं बड़े क्विक अडेप्टेड, जैसे देखिए आप धूप में, मैं कल परसों गया हुआ था धूप में, देखा पूरा स्किन दम काला जैसा हो गया, आप धूप में निकलते हैं आपका स्किन डार्क हो जाता है, क्यों हो जाता है डार्क,
क्या होता है कि हमारे स्किन में एक जो है पिगमेंट पाया जाता है मेलेनिन, समझ गए, मेलेनिन स्किन के अंदर होता है। तो मेलेनिन जो है वो हमारे बॉडी को अल्ट्रावायलेट रेज से बचाने का काम करते हैं। तो हमारे स्किन का जो लेयर है उसमें नीचे कहीं कहीं ऐसे मेलेनिन जनरली फैला रहता है, लेकिन जब हम धूप में जाते हैं तो धूप में क्या होता है, अल्ट्रावायलेट रेज आता है जो कि हमारे शरीर को डैमेज करके कैंसर कर देगा और हो जाएगा काम तमाम। तो जब अल्ट्रावायलेट रेज ज़्यादा आने लगता है स्किन पर तो ये सारे जो है ऊपर आ जाते हैं स्किन के बिल्कुल टॉप में और वहाँ के जमा हो जाते हैं ताकि यूवी रेज जो है वो स्किन को पेनिट्रेट ना कर पाए, प्रोटेक्शन की तरह होते हैं। और ये जो होते हैं ये डार्क कलर्ड के, इनका कलर डार्क होता है तो इसकी वजह से हमें ऐसा लगता है कि स्किन हमारी काली हो गई। हाँ बेवकूफ़ी है, वही बता रहा हूँ, देखिए समझिए, बता रहे हैं समझिए, हाँ समझिए पूरी बात को। तो क्या होता है कि ये जो मेलेनिन्स हैं ये हमारे स्किन में ऊपर आ जाते हैं हमारे स्किन को यूवी रेज से प्रोटेक्ट करने के लिए। तो यूवी रेज इनसे टकरा के यहीं रुक जाते हैं, अंदर के सेल्स को डैमेज नहीं कर पाते, ऊपर ऊपर ही थोड़ा बहुत डैमेज करके रह जाता है, अंदर नहीं घुस पाता है क्योंकि लाइन से यहाँ ये ब्लॉक करने लग जाता है, सब ऊपर आ जाता है जिसकी वजह से हमारे स्किन का अपीयरेंस डार्क हो जाता है टेम्पररी। फिर जब आप छाह में चले गए तो धीरे धीरे देखते हैं कि यूवी रे नहीं आ रहा है तो फिर ये नीचे अपने अपनी जगह जहाँ तहाँ चले जाते हैं, तो फिर से हमारे स्किन का कलर जो नॉर्मल कलर था वो हो जाता है। अब इसमें क्या होता है कि ऐसे लोग जो ज़्यादा हॉट एरियाज में रहते हैं जहाँ सनशाइन बहुत ब्राइट होता है तो वहाँ क्या है कि चूंकि उनको 24 आवर्स जो है ऐसे ही कड़ी धूप में रह के अपना लाइफ कैरी करना रहता है तो धीरे धीरे उनके मेलेनिन्स जो हैं वो यहीं पर ज़्यादा स्किन के टॉप लेयर में ही सेटल हो जाते हैं। ठीक है, तो कहते हैं कि भाई रोज़ तो धूप में तो किस लिए इधर उधर जाएं, यहीं पर, तो वो स्किन के अपर लेयर में आ जाते हैं जिसकी वजह से उनकी स्किन जो है डार्क कलर की ही हो जाती है। हाँ, तो इस वजह से आप जो कहते हैं कि साउथ इंडिया के लोग या स्पेशली जो तमिलनाडु और इधर जो इक्वेटर के नज़दीक है वो ज़्यादा काले लोग कहते हैं, काले लोग हैं, काले नहीं हैं वो, चूँकि उनको सनशाइन वहाँ बहुत कड़ा होता है हमेशा सालों भर तो उनकी स्किन का ये अडेप्टेशन है कि मेलेनिन्स जो है उनके टॉप लेयर में ही रहता है प्रोटेक्शन के लिए यूवी रेज के, जिसकी वजह से उनका स्किन का अपीयरेंस डार्क हो जाता है, इट इज अ प्रोटेक्शन। तो अब वहाँ सालों भर धूप रहती है, कड़ी धूप, तो इसलिए ये मेलेनिन्स कहते हैं कि इधर उधर बार बार कौन होता रहेगा, ऊपर ही ये लोग परमानेंट हो जाते हैं। ठीक है, तो इसकी वजह से उनके स्किन का अपीयरेंस, इसलिए अफ्रीका है जहाँ ऐसे थे जहाँ गर्मी बहुत होती है तो वहाँ के लोग का कलर इस वजह से डार्क कॉम्प्लेक्शन होता है। और ठंडे जगहों में चले जाइएगा, पहाड़ी जगहों पर या ठंडे यूरोप वगैरह जहाँ भी ठंडा है क्लाइमेट तो वहाँ उनका स्किन का कलर फेयर होता है। दिस इज द रीज़न द सन। तो अगर आप किसी तमिल को भी उठा के और पहाड़ी क्षेत्र में कहिएगा एक दो पीढ़ी रहे तो एक दो पीढ़ी होते होते उसका कलर पूरा फेयर हो जाएगा। तो दिस इज एन अडेप्टेशन, अडेप्टेशन है ये स्किन का। तो ऐसा कुछ नहीं है कि उसका स्किन अलग है, उसका स्किन का कलर कुछ अलग है और हम लोग का, सबका स्किन एक ही है। जो जहां जिस तरह का एनवायरमेंट में रह रहा है, जैसा वहां सन का टेम्परेचर है, उसके अकॉर्डिंग उसका मेलेनिन्स का उप कॉन्सेंट्रेशन होता है या प्रेजेंस होता है ऊपर या नीचे, जिसकी वजह से उसकी स्किन, और ये मेलेनिन्स जो होते हैं डार्क कलर के होते हैं। नेचुरल बात है, हम छाता लगाते हैं ब्लैक कलर का ना धूप रोकने के लिए, हैं
कि आप शीशा लगाइएगा ऊपर धूप रोकने के लिए, जिसमें पार हो जाएगा। आप ऐसा ही चीज लगाएगा ना, सनलाइट को रोकेगा, डार्क कलर्ड, ठीक है। वाइट नहीं, वाइट नहीं होता है, वाइट से तो आपका अलग है, वो एब्जॉर्ब कर लेगा, तो वाइट नहीं, डार्क कलर्ड, ठीक है। जब रोकना है तो डार्क कलर का, वाइट नहीं होता है, वो सिल्वर कोटिंग अलग होता है वो। सो डार्क, इसीलिए मेलेनिन्स भी जो होते हैं ये डार्क कलर के होते हैं, तो ये यहाँ के जमा हो जाते हैं, तो ये अंदर नहीं घुसने देते हैं सनलाइट को, क्योंकि अंदर घुसेगा अगर तो स्किन का जो इम्पोर्टेंट सेल है उसको डैमेज कर देगा, तो पता चला स्किन कैंसर हो जाएगा तुरंत, ठीक है। तो क्यों स्किन का कलर डार्क होता है, समझ में आ गई आज आपको बात, और हम क्यों धूप में जाते हैं तो हमारे स्किन का कलर डार्क हो जाता है, और फिर जो है आते हैं छाँव में तो नॉर्मल हो जाता है, ठीक है। क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, हम लोग जैसे पहाड़ों में थे और जब एनसीसी का ट्रेनिंग करने कैंप में गए थे, प्लेन एरिया में गए थे जहाँ कड़ी धूप रहती थी, 10 दिन में हम सबके एकदम सब काले भूत जैसे हो गए थे, ठीक है। सब जो है जैसा भी रंग था सबका सब, और हम लोग जब वापस स्कूल लौटे 10 दिन के बाद तो सबको लग रहा था कि काले भूत हो के कहाँ से सब लोग आ रहे हैं। तो क्योंकि गर्मी में रहना था, दिन रात धूप में रहना था, हाई टेम्परेचर में रहना था, तो सबके स्किन का कलर डार्क हो गया था पूरा। और फिर से जब हिल्स में रहने लगे तो फिर से कुछ दिनों बाद 15-20 दिन में फिर से नॉर्मल हो गया था। तो दिस इज द चेंज, दिस इज ऑल्सो, तो ये जो डार्क कलर कहीं कहीं लोगों का हो जाता है स्किन का, दिस इज बिकॉज एंड दिस इज एन एडेप्टेशन। तो लोग जो यहाँ सोचते हैं कि गोरा काला का भेद है ना, कि सोचते हैं कि जो मेंटेलिटी है कि नॉर्थ इंडिया में लोग थोड़ा गोरे होते हैं, साउथ में थोड़े काले होते हैं, हाँ, तो ठीक है, ये इसका रीज़न ये है, और कोई पिगमेंट होते हैं, पिगमेंट PIGMENT, पूछा भी जाएगा आपसे एग्जाम में कि स्किन का कलर क्यों डार्क होता है, तो अपीयरेंस ऑफ स्किन डार्क इज बिकॉज ऑफ द पिगमेंट विच आर कॉल्ड मेलेनिन्स, विच आवर स्किन इज प्रोटेक्टेड, स्किन इज प्रोटेक्टेड फ्रॉम द अल्ट्रावायलेट रेज ऑफ सन। रेज ऑफ सन, देयर प्रेजेंस इन द टॉप लेयर ऑफ स्किन मेक्स द स्किन लुक डार्क। ठीक है, तो ये देखिए क्या है, बिल्कुल इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है बॉडी का। आप धूप में चले गए, कड़ी धूप में, तुरंत आपके मेलेनिन्स जो है टॉप में आना शुरू हो जाएंगे। वो सेंस कर लिया कि अच्छा यूवी रेज आ रहा है स्किन पर, तो वो सब आपके टॉप लेयर में आ जाएगा। आप 1 घंटा धूप में खड़ा रह के देख लीजिए आपकी स्किन जितना दूर एक्सपोज्ड होगा। आप ऐसा करिए कि आप हाथ का इतना हिस्सा कोई खुला रखिए और बाकी को कवर्ड रखिए, ठीक है। आप देखिए जो हिस्सा खुला होगा वो डार्क हो जाएगा, बाकी अपना नेचुरल कलर होगा। ठीक है, सारी प्रॉब्लम्स की जड़ अशिक्षा ही है, और इसीलिए शिक्षा का इतना मोल है, ठीक है। ये तो बहुत प्रोफेसर्स को भी नहीं मालूम, ठीक है। तो ये देखिए कि और हम लोग क्या है उसको, आज वो चीज दुनिया में एक आपका डिस्क्रिमिनेशन का बेसिस बना हुआ है, आधार बना हुआ है, ये गोरा है, ये काला है, ये अफ्रीकन है, ये देखिए हर तरह के, और बहुत सारा आप तो नहीं जानते, बहुत ज़्यादा होता है। अमेरिका में वाइट और कलर्ड का इतना, उसको ब्लैक भी नहीं, अब कलर्ड बोलता है, वाइट अलग है और फिर कलर्ड, सब कलर्ड में सारे आ जाते हैं। हम लोग भी जो वीटिस हैं, गेहुआ भी हैं, चाहे सांवले हैं, ब्लैक हैं, जो भी कहो,
तो वो कहते हैं वाइट या कलर्ड। वाइट या कलर्ड मतलब कि अगर ब्रिटिश लोग जाएगा तो वाइट होगा। हाँ वो भी वाइट कहलाएगा और यूएस वाला तो कुछ कलर नहीं कहलाएगा। ठीक है, तो इतना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है, वो इतना नीची दृष्टि से देखते हैं, ठीक है, कि ये कलर्ड है या ब्लैक है, तो ब्लैक को तो वो गुंडा बदमाशी समझते हैं कि देखिए सभी जगह ब्लैक जैसे इंग्लैंड में नेचुरली नहीं होते हैं, ठंडा देश है तो ब्लैक कहाँ से होंगे वहाँ, इट इज़ अ कोल्ड कंट्री। ठीक है, तो देखिए डार्क कलर वहीं पाया जाएगा जहाँ गर्मी ज़्यादा होगी, सीधी बात। मैंने अभी बताया आपको कि ठंडे देश में स्किन का कलर फेयर होगा, डार्क वहाँ होगा जहाँ गर्मी ज़्यादा होगी। तो जितना आप देख लीजिए साउथ अमेरिका में जहाँ जो गर्म कुछ देश हैं मिक्स, या आपका साउथ अफ्रीका है पूरा, या आपका एशिया है, एशिया का भी साउथ जो है, ठीक है, तो इन सब देशों में जो है आपके, तो इनको वो थर्ड वर्ल्ड कहते हैं, तीसरा देश, तीसरा दुनिया, ठीक है, तीसरी दुनिया। फर्स्ट वर्ल्ड था यूरोप, सेकेंड वर्ल्ड था अमेरिका वगैरह, थर्ड वर्ल्ड कहते सब थर्ड वर्ल्ड कंट्री, ठीक है, तीसरी दुनिया। तो दिस इज एन इमीडिएट अडेप्टेशन। ये क्यों होता है, ईश्वर ने क्यों ऐसा किया, क्यों, ताकि हम बच सकें, प्रोटेक्शन के लिए। आप जैसे ही धूप में गए ऊपर आ गया मेलानिन, नहीं तो क्या होगा, स्किन तुरंत वहां का डेड हो जाएगा आपका, यूवी रेज अंदर घुसा, स्किन वहां का सब डेड हो जाएगा। तो तुरंत रिस्पॉन्स, आप धूप में गए मेलानिन ऊपर आ गया फट से प्रोटेक्शन के लिए। ये बात डॉक्टर सबको मालूम होगा। हाँ हाँ डॉक्टर जानते हैं, डॉक्टर तो उसी का पढ़ाई कर रहे हैं। तो आप जो है छाह में आए, फिर से मेलानिन धीरे धीरे देखे कि यूवी रे नहीं आ रहा है, नीचे जाना शुरू हो गया अपना जहां तहां फैल गया जो। तो ये मेलानिन हमारे स्किन का प्रोटेक्शन है, ठीक है। उसके लिए अलग से फिर आपको आता है बहुत सारा सनस्क्रीन लोशन लगा लीजिए, ये लगा लीजिए, वो लगा लीजिए, बहुत सारा चीज़ बाजार में बिकता है। अब उसका डिटेल बायोलॉजी में हमें जाने से मतलब नहीं है, आप समझ लीजिए एक तरह से स्किन का छाता की तरह है वो, डार्क कलर आप समझ लीजिए। हम क्या करते हैं, अगर धूप रोकना है शीशा काला डार्क शीशा लगा देते हैं, धूप नहीं पार हो पाए, तो उसी तरह ये डार्क कलर का पिगमेंट होता है, इतना भी आप जानिए, बस यही बहुत है। हाँ तो हाँ हाँ तो ये देखिए कि हमारे बॉडी का नेचुरल अडेप्ट क्विक, अभी हम यहाँ ठंडे देश में भी हैं, लेकिन अगर धूप में चले जाएंगे तो, मैंने आपको जैसे एग्जांपल दिया बिल्कुल परफेक्ट कि हम ठंडे में रहते थे लेकिन 10 दिन के लिए चले गए गर्म जगह पर, तो स्किन हम लोग का डार्क हो गया, जो कि 15-20 दिन महीना लगा फिर से नेचुरल होने में। हाँ क्योंकि वो भी, हाँ वो भी होता है ना, जैसे हम लोग गर्मी में ही चले गए थे तो धीरे धीरे वो टॉप लेयर में आके सेटल हो गया था कि भाई 24 घंटा तो धूप में ही रहना है, लेकिन धीरे धीरे जब वो सेंस किया कि नहीं अब ठंडे जगह में आ गए हैं, अब जरूरत नहीं है, तो फिर धीरे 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 वो अपना नेचुरल पर। तो ये देखिए कितना क्विक रिस्पॉन्स है, और हमारे ही नहीं लगभग सभी ऑर्गेनिज्म के साथ ये होता है, सभी जानवरों के साथ भी होता है। देखिए ठंडे देशों के जानवर देखिए सफ़ेद सफ़ेद बिल्कुल रहेंगे, गर्म जगहों के जानवर देखिए भैंस हाथी किस तरह के होते हैं, डार्क कलर्ड। तो उसी लिए है डार्क, ताकि ईश्वर ने उनको एक प्रोटेक्शन मैकेनिज्म दिया है। ओके चलिए एक छोटा सा था इसकी, क्योंकि अक्सर पूछ दिया जाता है ये एग्जाम्स में, यहाँ मैंने मेंशन आपको कर दिया। तो ये भी एक फीचर है, और यही जब ये तो शॉर्ट टाइम का है, जैसे हम थोड़ा देर धूप में निकले तो थोड़ा स्किन डार्क हो गया, फिर आ गए अपना नेचुरल अंदर शेड में तो फिर हमारा एक आध दो घंटे में फिर से नेचुरल हो जाता है 2-3 घंटे में। अब लव जब आदमी ऐसे जगह पर ही रहने लग गया कि गर्म तमिलनाडु हम जाके सेटल हो जाएं और वहीं एक दो पीढ़ी रह जाएं, तो क्या होगा, धीरे धीरे वो स्किन का कलर ही हो जाएगा डार्क, यानी कि मेलानिन परमानेंटली टॉप लेयर में ही आ जाएंगे, और फिर पता चला आगे जो भी जनरेशन होता जाएगा सब डार्क कलर का ही पैदा होगा। तो वो क्या हो गया, अडेप्टेशन हो गया, समझ गए।
और फिर वहां से मान लीजिए दो पीढ़ी के बाद फिर कोई चला गया ठंडे जगह पर, तो उसका अपना होते होते फिर वो कलर चेंज हो जाएगा, फिर से गोरे पैदा होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो दिस इज अडेप्टेशन। ओके, हाँ क्या लिख रहे थे? अडेप्टेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म्स डिफर डिपेंडिंग ऑन their place of dwelling, DWELLING, dwelling का मतलब होता है living, ठीक है, dwelling means living, residence, full stop, that is why a fish cannot live out of water, and a camel cannot live in sea. फुल स्टॉप। तो यहां कहा जा रहा है कि अडेप्टेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म्स डिफर डिपेंडिंग ऑन देयर प्लेस ऑफ ड्वेलिंग, यानी जो जहां रहता है उसके अनुसार ही उसका अडेप्टेशन होता है, जो जहां पाया जाता है उस जगह के अनुसार, यानी कि अगर कैमल डेजर्ट में पाया जाता है तो डेजर्ट के अनुसार उसका अडेप्टेशन होता है, फिश जो है नदी या समुद्र में पाया जाता है तो वहां के अकॉर्डिंग उसका अडेप्टेशन होता है। तो अब फिश को आप ले आइएगा प्लेन सूखे क्षेत्र में, पानी से बाहर ले आइएगा तो सरवाइव नहीं कर पाएगा, मर जाएगा, और उसी तरह कैमल को आप जाके सी में रख दीजिएगा तो डूब जाएगा, मर जाएगा, क्योंकि उसका अपना जो अडेप्टेशन है वो जहां पाया जाता है उसके अनुसार है। ठीक है, हम लोग का अडेप्टेशन जमीन पर रहने के अनुसार है, चिड़ियों का अडेप्टेशन हवा में रहने के अनुसार है, मछलियों का अडेप्टेशन जल में रहने वाटर में रहने के अनुसार है। जो हवा में रहने वाली चिड़िया है वो जमीन पर नहीं रह सकती है, जो जमीन पर रहने वाली चिड़िया है वो हवा में नहीं सर्वाइव कर पाएगी। तो जहां जो पाया जाता है उसके अनुसार उसका अडेप्टेशन होता है। समझ में आई बात? हाँ, अब आगे लिखेंगे नेक्स्ट पैरा से। द प्लेस वेयर organisms live naturally is called habitat को capital से H दीजिएगा, हाँ habitat, HABITAT, कोट करिए, underline करिए, ई नहीं आता है लास्ट में, टी होता है। हैबिटेट बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बायोलॉजी का, गलत मत लिख दीजिएगा कहीं, की वर्ड जिसके ऊपर बायोलॉजी बेस्ड है पूरा, हैबिटेट, हाँ लिखिए फुल स्टॉप। हैबिटेट मींस habitat means a dwelling place, means a dwelling place, dwells matlab hota hai niwas, ha rehna, virajman hona, dwelling place bracket a home, bracket mein home, dwell वर्ड का मतलब है रहना, निवास करना, वास करना। विराजमान भी dwells कह सकते हैं? नहीं, विराजमान वो तो प्रेजेंस होता है, प्रेजेंस, प्रेजेंट होना,
निवास करना होता है, तो वहाँ जहाँ वो अपना जीवन गुजारता है, विराजमान का मतलब कि वहाँ बैठिए, वहाँ पर अभी आप रहिए, तो ये चूंकि ड्वेलिंग एक ऐसा है वर्ड जो लेगेसी के तौर पर हम लोग उसी को यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत ये ड्वेल जो पुराना वर्ड है लेकिन अभी भी वही स्टैंडर्ड हम यूज़ करते हैं बायोलॉजी, तो ड्वेल मीन्स टू लिव, जहाँ वो रहता है, हाँ फुल स्टॉप। द हैबिटेट, द हैबिटेट प्रोवाइड्स फूड, कॉमा वाटर, कॉमा एयर, कॉमा शेल्टर, शेल्टर एंड अदर नीड्स, एंड अदर नीड्स टू ऑर्गेनिज्म्स। फुल स्टॉप, ठीक है। सेवरल काइंड्स ऑफ, सेवरल काइंड्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स लिव इन द सेम हैबिटेट, सेम हैबिटेट। अब देखिए हैबिटेट को समझ लीजिए, स्टैंडर्ड टर्म है बायोलॉजी का। हैबिटेट क्या है, देखिए अभी हमने समझा एक टर्म क्या है इससे पहले, अडेप्टेशन, अडेप्टेशन को आपने समझ लिया, अब नेक्स्ट टर्म है हमारा हैबिटेट, टॉपिक वही है अडेप्टेशन एंड हैबिटेट। क्या लिखा आपने कि द प्लेस वेयर ऑर्गेनिज्म लिव्स नेचुरली इज कॉल्ड हैबिटेट, ऐसी जगह जहां पर कोई भी जीव प्राकृतिक रूप से निवास करता है उसको उसका हैबिटेट कहते हैं, आवास कहते हैं। यानी देखिए वर्ड क्या है, एक तो लिव और नेचुरली, दोनों वर्ड जरूरी है, वहां उसको निवास भी करना यानी कि अपना रहना भी है, और नेचुरली यानी प्राकृतिक रूप से रहता है, फोर्स्ड नहीं, आर्टिफिशियल नहीं। आप जबरदस्ती जानवर को बांध के घर ले आइए और रखने लगिए घर में तो वो उसका हैबिटेट नहीं है, नेचुरली वो होना चाहिए और नेचुरल तरीके से जीना भी चाहिए। आप उसको जबरदस्ती कुछ कुछ खिला के रख रहे हैं तो वो भी नेचुरली नहीं है, नेचुरल जो उसका प्राकृतिक भोजन है उसको खाता हुआ, जो उसकी और अपनी आदतें हैं उन सबको, जीवन की आदतें हैं, क्रियाकलाप है, उन सबको करता हुआ। आप चिड़िया को पिंजड़े में रखते हैं वो उसका हैबिटेट है नहीं, क्योंकि न तो वो उड़ता है, न वो वहाँ दाना चुगता है, अपना दाना खोज के चुगता है, न बाकी चिड़ियों से अपना मिलता जुलता है करता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, तो वो एक्टिविटी कुछ भी नहीं करता है, भले आप उसको जिंदा रख रहे हैं, खिला पिला रहे हैं पिंजड़े में, सब कुछ हेल्दी है वो, बट दैट इज़ नॉट इट्स हैबिटेट। प्राकृतिक आवास, नेचुरल होम, समझ गए बात। तो द प्लेस वेयर ऑर्गेनिज्म्स लिव नेचुरली इज कॉल्ड हैबिटेट, हाँ, यानी हैबिटेट मीन्स अ ड्वेलिंग प्लेस, हैबिटेट एक रहने का जगह होता है, एक घर होता है, होम होता है। आप होटल में भी रहते हैं वहां भी सब सुविधा मिलती है, लेकिन घर जैसा सुकून मिलता है, घर जैसा नेचुरल आपको लगता है वहां, नहीं लगता है कि नहीं घर। आप वो तो छोड़िए, आप अपने रिश्तेदार के यहाँ भी चले जाइए, अपने सगे रिश्तेदार, नज़दीकी रिश्तेदार के यहाँ भी चले जाइए जो आपको बहुत प्रिय हो, फिर भी नहीं, रहने को आप रह सकते हैं, महीनों भी रह सकते हैं, लेकिन जो घर वाली फीलिंग है वो नहीं आती है, चाहे कितना ही वो प्रिय रिश्तेदार, अपना भाई हो, बहन हो, हाँ वहाँ भी आप रहेंगे लेकिन
अपना घर वाली फीलिंग आपको नहीं आएगी। ठीक है, देखिए घर क्या है, अरे आदमी घर बनाता है तो वो भी वही सीमेंट कंक्रीट का बना, वही रूम कमरा होता है, वही सब चीज़ होता है, किराए पर भी रहता है तो वही रूम कमरा होता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि किराए से वो अपना घर बना लेता है तो कोई बड़ा विशेष घर बना लेता है, और किराए पर भी जितना बढ़िया घर सब अवेलेबल है, लेकिन फिर भी जो रहता है सोचता है कि काश अपना घर होता। हर कोई सोचता है और बनाने की कोशिश करता है, बनाता भी है आदमी कि अपना घर। तो घर का मतलब समझ रहे हैं, वो नेचुरल फीलिंग, वो फ्रीडम, वो ऑल द एक्टिविटीज विच यू एंजॉय, दैट इज होम। तो उसी को हम हैबिटेट कहते हैं, जहां आपको ये नहीं सोचना पड़ता है कि अरे ठीक है क्या पहने, क्या खा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कोई देखेगा, कोई बोलेगा, क्या करेगा, यू डोंट केयर मच। हालांकि घरों में भी अपने अपने कुछ तौर तरीके होते हैं, बिना कोई तौर तरीका के नहीं रहता है, बट दैट इज नेचुरल टू अस, वो हमारे लिए। तो इसी तरह हर जीव के लिए जहां वो प्राकृतिक रूप से अपना जीवन गुजारता है उसको उसका हैबिटेट कहते हैं। अब यहां आगे बात है कि हैबिटेट प्रोवाइड्स फूड, और ये भी जरूरी है, हैबिटेट में वहां आपको फूड मिलना चाहिए उस ऑर्गेनिज्म को। हैबिटेट उसको फूड भी देता है, वाटर भी देता है, एयर भी देता है, शेल्टर भी, यानी कि रहने का आवास, आश्रय। ऐसा नहीं कि धूप छांव में बेचारा पड़ा हुआ है कि कहां रहें, कैसे करें, जैसे नहीं, आश्रय भी उसको देता है, एंड अदर नीड्स, और बाकी उसकी जरूरतें जो होती हैं वो सब उसको पूरा करता है हैबिटेट। यानी जो ऑर्गेनिज्म नेचुरली जहां पाया जाता है, हाथी पाया जाता है जंगलों में, सवाना के घास के मैदानों में, या और बहुत सारे आपने ज्योग्राफी में पढ़ा है, तो क्या है, वहां उसको फूड मिल रहा है, खाने के लिए उसको खूब घास होता है, भर पेट घास खाता है वो, बड़े बड़े घास के सवाना ग्रास लैंड ही है पूरा, ऊंचे ऊंचे घास रहते हैं कि जिनमें हाथी भी दिखता नहीं है, छुप जाता है, तो मन भर खाने के लिए घास है। ठीक है, अगर शेर है जंगल में तो उसको मन भर शिकार करने के लिए हिरन और बाकी जानवर होते हैं, तो फूड प्रोवाइड करता है उसका हैबिटेट। वाटर, हर ऑर्गेनिज्म को वाटर चाहिए तो वाटर उसको वहाँ मिलता है, पानी पीने के लिए मिलता है, वहाँ कोई झील होती है, नदी होती है, तालाब, कुछ भी जो होता है जिससे वो पानी पीता है। एयर, सांस लेने के लिए उसको हवा मिलती है, और शेल्टर भी, उसको राहत आश्रय भी, कि हाँ वहाँ जहाँ वो आराम कर सके। धूप में पूरा शिकार किया, उसके बाद कहीं पेड़ की छांव में होता है, जहाँ कहीं झाड़ी की छांव बैठ के वो आराम कर सकता है, धूप से थोड़ा देर सुस्ता सकता है, रात में जो है जहाँ सो सकता है, जिसको हम शेल्टर कहते हैं। तो हैबिटेट उसको शेल्टर भी प्रोवाइड करना चाहिए, और करता है, तब उसको हैबिटेट कहते हैं। और भी ज़रूरतें होती हैं, एंड अदर नीड्स, उसको घूमने फिरने के लिए भी जगह चाहिए, दौड़ने के लिए भरपूर जगह चाहिए, दौड़ने वाला जानवर है अगर तो उसको ऐसा नहीं कि अब लिमिटेड एरिया में कि वो दौड़ ही नहीं पा रहा, जैसे आपने चिड़िया को बंद कर दिया पिंजरे में तो उड़ कहाँ पा रहा है। तो उसकी एक्टिविटीज़ के बाकी जो उसकी लाइफ के उसके लिए भी उसकी ज़रूरतों को पूरा करता है। तो चिड़िया हवा में है, अपना उड़ रही है, जहाँ मन हो रहा है एक पेड़ से दूसरे पेड़, थक गई तो किसी पेड़ पर बैठ के सुस्ता रही है, गर्मी लग रहा है तो पेड़ पत्तों की छांव में बैठ जाती है कि थोड़ा आराम कर ले छांव में, पानी मिल रहा है उसको जहाँ तहाँ से। तो ऐसा जो प्राकृतिक आवास, जो हैबिटेट होता है, वो उसकी सारी ज़रूरतों को भी पूरा करता है। फूड और ज़रूरतें क्या होती है, बेसिक नीड्स क्या होती है, अगर ऑर्गेनिज्म की बात करें तो फूड, वाटर, एयर, शेल्टर, जिसको आदमी लोग क्या बोलते हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। तो रोटी हो गया भूख, फूड, वहाँ तब ये नहीं था पानी और हवा का, अब पानी हवा भी है, रोटी कपड़ा से काम नहीं चलेगा, साफ पानी भी चाहिए, साफ हवा भी चाहिए। पहले प्राकृतिक लोग मान लेते थे कि मिलेगा ही पानी और हवा, तो कपड़ा, तन ढकने के लिए कपड़ा और एक आश्रय, मकान। तो जानवर को कपड़े ढकने की जरूरत नहीं, कोई बात नहीं, वैसा अपना फ्री है आराम से, कोई दिक्कत नहीं। रोटी उसको भी चाहिए, भूख उसको भी लगती है, खाना चाहिए,
हवा पानी चाहिए तो रहता ही है उसके आवास पर, अगर हम लोग उसे छीन नहीं लेते हैं तो आदमी सबसे बेकार जीव है इस दुनिया का, सबसे बेकार जीव जो हर किसी के अधिकार पर इनक्रोच करता है। अगर आप कभी सोचें तो पाएंगे कि कितने हम पाप करते हैं जीव पूरे जीवन में, हर किसी का आवास तोड़ने में लगे हुए हैं, पूरा प्रकृति को पैदा होता है और प्रकृति को तहस नहस करना शुरू कर देता है। आप देखिए कि हम जीवन भर क्या करते हैं। तो हम खाली जो प्रकृति है उसको तहस नहस करने का काम करते हैं हर तरह से। खैर प्रकृति है ये भी कि हमारा काम ही है वही, तो वही करते हैं। जानवर बेचारे कम करते हैं, हम लोग आग लगा के क्या, अब तो क्या क्या एडवांस हम सोचते हैं, बहुत एडवांस हो गए, बहुत नॉलेज हो गया है। नॉलेज से तुम क्या कर रहे हो, आग लगा रहे हो इस दुनिया में, खाली जहर फैला रहे हो, केमिकल्स फैला रहे हो। जानवर तो ये सब नहीं करता है, खाता पीता है और अपना मर जाता है फिर जिंदगी गुजार के। और हम लोग जो इस प्रकृति का नाश करने पर लगे हुए हैं और हम सोचते हैं कि साइंस है, एडवांसमेंट है, खैर बहुत सारी चीज, ठीक है। एनीवे, सो द हैबिटेट, आई सॉ टू डेज अगो आई सॉ अ फिल्म that was based on protecting the rainforest of Brazil. आज rainforest जो आपको पढ़ाया है, जो हमारे Amazon और वहाँ पाया जाता है, इतने घने जंगल जो पूरी दुनिया को बचाए हुए हैं किसी तरह, और उसको अब क्या करेगा, वहाँ के लोग भी काट छाट जलाने के तहस नहस करने में लगा हुआ है क्योंकि उनको डेवलपमेंट चाहिए। तो विकास के नाम पर जंगलों को काटा जा रहा है, जलाया जा रहा है और डेवलपमेंट किया जा रहा है, विकास किया जा रहा है, क्या है विकास, तो उसको बचाने के लिए वो उस पर वो फिल्म जो है बनी हुई होती है। फिल्म आपको मिलेगा नहीं, द फॉरबिडन डांस नाम से है। तो उसमें एक वहाँ की कबीले की राजकुमारी होती है और जब पूरा जंगलों को नाश किया जा रहा होता है तो किसी तरह उसको लोगों को बताने के लिए कि रेन फॉरेस्ट ज़रूरी है, तो वहाँ का एक डांस होता है, बहुत फेमस डांस है वहाँ का ब्राज़ील का लंबाडा। तो उस डांस के वो प्रेजेंट करने किसी तरह वो एक मतलब फेमस कोई कंपटीशन होता है जिसमें वो आती है और उसमें ताकि उसको एक कहने का मौका मिले, और वो एकमात्र थी अपने कबीले की जो अंग्रेज़ी बोल सकती थी, तो वो आती है और डांस वगैरह पार्टिसिपेट करके बहुत बड़े स्टेज पर आके जो एक बड़ा कॉम्पिटिशन, तो वहाँ पर वो फिर ये बात को कहती है लोगों के सामने। तो वो लोग बहुत बड़ी कंपनी जो इन सब में लगी हुई थी जंगलों काटने में, जो उसकी स्पॉन्सर भी थी उस इवेंट की, तो उसको लोग बायकाट ऐसा दिखाया है उसमें, बायकाट करते हैं। तो कहने का तो कि हमारे रेन फॉरेस्ट को तबाह किया जा रहा है, जिसका इम्पोर्टेंस लोग नहीं समझते हैं, लोगों को खाली पैसा बिजनेस दिखता है, तो कितना वो ज़रूरी है और क्या उसका, तो उसी पर ये वो है उसको मैसेज देता है। इट इज़ अ रेयर वन, रेयर टाइप ऑफ मूवी, बहुत कम ऐसा बनता है जो कोई एक अच्छे संदेश को लेके बनती है। हर जगह बनती है, यहाँ भी बनती है, वहाँ भी बनती है। तो जैसे आज रेन फॉरेस्ट को लोग अब पॉल्यूशन से परेशान हैं, ग्रीन हाउस गैसेज का है, ग्लोबल वार्मिंग, इन सब से परेशान, तो रेन फॉरेस्ट अब यही बहस चल रही है बहुत देशों के बीच में, यही बहस चल रही है। वो देश कहते हैं कि हम जंगल क्यों नहीं काटें भाई, हमें विकास करने का हक नहीं है, हमें अच्छा नहीं लगता अच्छी अच्छी सड़कें हों, खूब गाड़ियाँ चलें, ये चले वो चले, एडवांस फैसिलिटी हो, और तुम तो विकसित हो गए। वो डेवलप कंट्रीज कहते हैं कि आप तो अब डेवलप हो गए और आप हमें कह रहे हो कि तुम मत डेवलप हो, ये कौन सा तरीका है। आप अपने जगह के पहले पेड़ वेड़ काट के फैक्ट्री बना लिए, बड़ा बड़ा कंपनी बना लिए, पैसा कमा रहे हो, फर्स्ट क्लास लाइफ जीते हो, और हम लोग कहते हैं कि तुम ऐसा मत करो। यही बहस चल रही है देश और इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकल के आ पा रहा है। कुछ कुछ टेम्पररी सोल्यूशन चल रहा है, उसको ये कहते हैं आपके कार्बन ट्रेडिंग और ये सब जो है बहुत सारी चीज़ आया है जिसमें कंपेंसेट किया जाता है कि भाई जितना आप कम पोल्यूशन करिएगा उतने बदले आपको पैसा हम देंगे,
ठीक है, तो डेवलप्ड कंट्रीज़ ने एग्री किया कि ठीक है आप जितना पोल्यूशन कम करेंगे उतने के बदले आपको उतना पैसा दिया जाएगा। तो इसीलिए बहुत सारे देखिए जो होटल वगैरह बनाते हैं वो भी पेड़ काट के बनाते हैं, तो उनको गवर्नमेंट का ये होता है कि आप आसपास के एरियाज में पेड़ पौधे लगाइए ताकि आप जितना नुकसान किए हैं उतना कम से कम मेंटेन करिए। तो आप देखते होंगे जहाँ भी आप बड़े होटल के आसपास जाते होंगे, बड़ी कंपनी के ऑफिस वगैरह के आसपास, या जहाँ टाउनशिप वगैरह होता है, तो वह देखेंगे कि वहाँ आसपास ढेर सारे वो कंपनी या जो भी है उसके द्वारा मेंटेन किया जाता है कानूनी तौर से, ज़रूरी है। खैर, तो चलिए यहाँ हम बता रहे थे कि हैबिटेट्स की बात कर रहे थे कि हैबिटेट्स जो हैं वो जितने भी नेचुरल नीड्स होते हैं उस ऑर्गेनिज्म के उन सबको पूरा करते हैं, बेसिक नीड्स को, यानी कि फूड, वाटर, एयर, शेल्टर एंड सम अदर नीड्स, समझ गए हैबिटेट। देन सेवरल काइंड्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स लिव इन द सेम हैबिटेट, और एक हैबिटेट में ज़रूरी नहीं है कि एक ही तरह का जीव रहे वहाँ पर। जैसे आपने पढ़ा है या कहीं भी एक जंगल देखते तो क्या एक ही वैरायटी का जीव रहता है वहाँ? नहीं, किसी भी जंगल में आप जाइएगा वहाँ आपको सैकड़ों वैरायटी के पेड़ पौधे मिलेंगे, ठीक है, और कम से कम 10-20 वैरायटी के जानवर आपको मिलेंगे, और हो सकता है वहाँ आदमी लोग भी रहते हों, ठीक है, आदिवासी लोग भी आपको मिलेंगे। तो और उसमें आप ये फिर बहुत सारे तरह के मतलब कीड़े मकोड़े, जीव जंतु, छोटे बड़े, पेड़ पर रहने वाले, जमीन हवा वाले, बहुत सारे जीव जंतु। तो कहने का मतलब एक जो हैबिटेट है, कोई एक एरिया है, वहाँ एक ही वैरायटी नहीं रहता है, वहाँ बहुत सारे वैरायटी के पेड़ पौधे, जीव जंतु वो एक साथ वहाँ रहते हैं। और वो जो हैबिटेट होता है, ध्यान दे रहे हैं, वो जो हैबिटेट होता है वो उन सबकी ज़रूरतों को पूरा करता है, ठीक है, उन सबकी जो है नीड्स उन सबको पूरा करता है। समझ में आ गया हैबिटेट? चलिए आगे लिखिए, नेक्स्ट। हाँ, आज तो फिर भी बहुत राहत है, ठंडा है, धूप में आने जाने से हो जाता है, धूप में एक्चुअली होता क्या है कि पसीना जो निकलता है ना तो उसमें जो सॉल्ट्स होते हैं पसीने में वो हमारे स्किन के पोर्स के पास जमा हो जाता है, पसीना निकलते जाता है वो जमा होते जाता है और वहाँ पर फिर ये बैक्टीरिया ग्रो करना शुरू हो जाता है, उसकी वजह से वो हमें इरिटेशन फिर करता है, बार बार पसीना निकलता है वो इरिटेशन स्किन में हो जाता है, तो उससे फिर वो आप घमौरी उसको बोलते हैं, चुभता है। सॉल्ट है वहाँ, फिर बैक्टीरिया ग्रो करने लगता है, जो केमिकल निकलते हैं बॉडी से, वेस्ट, पसीने में वेस्ट निकलता है ना, अब वो वेस्ट लगातार जमता जाएगा, गंदगी, तो वो पसीने से इसलिए निकलता है, उसको निकालना रहता है बॉडी से, पसीने के साथ निकलता है, जो पसीने के माध्यम से निकल सकता है। अब वो ठंडा में सिर्फ यूरिन से निकलता है आपके, या फिशेज लैट्रिन के साथ निकलता है। चलिए, तो हाँ लिखेंगे आगे नेक्स्ट लाइन से, द प्लांट्स, नहीं नेक्स्ट लाइन खाली कर लीजिए, द प्लांट्स एंड एनिमल्स that live on land are said to have terrestrial habitats, T capital T, T E double R E T E double R E
STRIAL टेरेस्ट्रियल हैबिटेट, टेरेस्ट्रियल बना है टेरा, टेरा का मतलब अर्थ लैंड, टेरेस्ट्रियल का मतलब ऑन लैंड लैंड अर्थ TERRA कहिएगा वो तो अलग हो जाता है, टेरा बाइट वाला टेरा हो जाएगा। टेरा मीन्स अर्थ, ऑन लैंड। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट कोट करिए, अंडरलाइन करिए। फुल स्टॉप। सम एग्जाम्पल्स ऑफ टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स, सम एग्जाम्पल्स ऑफ टेरेस्ट्रियल हैबिटेट आर फॉरेस्ट्स, फॉरेस्ट्स कॉमा ग्रासलैंड्स, grasslands, comma deserts, comma coast, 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 तट, समुद्र के तटीय क्षेत्र जो होते हैं, coast and mountains। तो ये सब क्या है, किस तरह के हैबिटेट हैं, टेरेस्ट्रियल यानी ज़मीन पर, जंगल, पहाड़, रेगिस्तान, ग्रासलैंड, ठीक है, तटीय क्षेत्र समुद्र के आसपास, एंड हाँ माउंटेन्स हो गए। तो ये सब जो है कहाँ हैं, ज़मीन पर पाए जाने वाले हैबिटेट हैं। तो अगर कोई जानवर जो है जो कि ज़मीन पर रहता है तो उसको हम कहते हैं कि उसका टेरेस्ट्रियल हैबिटेट है, यानी कि ज़मीन पर का हैबिटेट में रहता है वो, जो कि फॉरेस्ट हो सकता है, ग्रासलैंड हो सकता है, डेजर्ट हो सकता है, कोस्टल एरिया हो सकता है, माउंटेन एरिया हो सकता है। फुल स्टॉप। ऑन अदर हैंड, ऑन अदर हैंड कॉमा द हैबिटेट ऑफ plants and animals that live in water are called aquatic habitats, are called aquatic habitats, aquatic habitats. Full stop. Lakes, lakes, comma rivers, ponds, comma seas and oceans, etc. are examples of aquatic habitats.
फुल स्टॉप। There are large variations, या large differences लिख लीजिए, differences among terrestrial habitats like forests, grasslands, deserts, mountains, etc. Mountains, etc. Located in different parts of the world, यानी कहा क्या जा रहा है कि अब फॉरेस्ट भी एक जैसे तो हर जगह होते नहीं हैं। आप अपने ही देश में खाली देख लीजिएगा तो आपको दसों तरह के फॉरेस्ट दिख जाएंगे, कम से कम ब्रॉडवे में अगर बांटिएगा तो। कम से कम अगर ब्रॉडवे में बांटिएगा तो इस देश में ही 10 तरह के जंगल आपको मिलेंगे, और डिटेल में बांटिएगा तो सैकड़ों हो सकते हैं। तो आप पूरी दुनिया की बात करेंगे तो अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरह जंगलें हैं, तो उन सब में बहुत ज़्यादा वेरिएशन हो जाता है। उसी तरह आप ग्रासलैंड्स की बात करेंगे, उसी तरह आप डेजर्ट्स की बात करेंगे, उसी तरह आप कोस्टल एरियाज की, तो ये सब में भी जो है बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस आ जाते हैं इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड। ठीक है, समझ में आ गई बात। ये यानी ये भी हैबिटेट्स जो है, फॉरेस्ट का ही एक अगर एग्जाम्पल लें तो फॉरेस्ट ही अलग अलग जगहों पे बड़े अलग अलग तरह के हो जाते हैं, और उसके अकॉर्डिंगली वहाँ का पूरा जीव जंतु पेड़ पौधे सब चेंज हो जाते हैं, जो आप ऑलरेडी देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं। तो इस देश में ही आप यहाँ बिहार से यूपी चले जाइए, यूपी से उत्तराखंड चले जाइए, उत्तराखंड से हिमाचल चले जाइए, हिमाचल से कश्मीर चले जाइए, जंगल आपको बिल्कुल अलग होते चले जाएंगे, पेड़ पौधे बिल्कुल अलग होते चले जाएंगे, जानवर बिल्कुल अलग होते चले जाएंगे, फल फूल जो उगते हैं सब अलग हो जाएंगे। तो दुनिया की तो बहुत विशाल बात है। आपको मैंने यहीं से बताया कि बिहार है, बिहार से चले जाइए यूपी, यूपी से चले जाइए उत्तराखंड, उत्तराखंड से हिमाचल, हिमाचल से कश्मीर, इसी में आपको बिल्कुल फर्क हो जाएगा। तो ये हमने देखा कि हैबिटेट्स में भी बहुत ज़्यादा अलग अलग एरियाज में अलग डिफरेंसेस हो जाता है, काफ़ी वेरिएशंस हो जाता है। हाँ, नेक्स्ट लिखेंगे, नेक्स्ट लाइन से। हाँ, द ऑर्गेनिज्म्स कॉमा बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स। देखिए जो लिखा रहे हैं नोट्स में इसको समझ लीजिएगा और लाइन बाय लाइन रट लीजिएगा, इसी में से आपको क्वेश्चन उठा के लाइन से पूछा जाएगा। ठीक है, हाँ पूछा जाएगा कि विच ऑफ दीज आर एक्वेटिक हैबिटेट, ऑप्शन आपको दे देगा। ठीक है, तो बिल्कुल इसको याद कर लेना है अच्छे से। हाँ चलिए, प्लांट्स एंड एनिमल्स कॉमा लिविंग इन अ हैबिटेट are its biotic components.
बायोटिक कंपोनेंट को कोट में अंडरलाइन कर। बायोटिक कंपोनेंट्स फुल स्टॉप। द नॉन लिविंग थिंग्स, द नॉन लिविंग थिंग्स सच एज रॉक्स, रॉक्स कॉमा सॉइल, एयर एंड वाटर इन द हैबिटेट constitute constitute its TE constitute its abiotic components फुल स्टॉप। एबायोटिक कॉम्पोनेंट, एबायोटिक ए आगे लग जाए, हाँ अंडरलाइन कोट्स में करेंगे। बनाना होना, होना लिख लीजिए सीधा, बनाना या होना। अब देखिए समझ लीजिए, तो अगर कोई हम हैबिटेट की बात कर रहे थे, जैसे अभी हमने जंगल एक एग्जांपल लिया, तो किसी हैबिटेट में जो ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, चाहे वो प्लांट्स हों या एनिमल्स हों, ध्यान दीजिए, किसी भी हैबिटेट में जो लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, वो चाहे प्लांट्स हों या एनिमल्स हों या माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हों, यानी बैक्टीरिया वायरस फंगी भी होंगे उसमें, जो भी कुछ लिविंग होगा उसको हम कहते हैं उस हैबिटेट का बायोटिक कंपोनेंट। बायोटिक वर्ड का मतलब होता है लिविंग, तो लिविंग कंपोनेंट यानी कोई भी हैबिटेट जो है, कोई भी हैबिटेट, जैसे हमने कोई भी हैबिटेट ले सकते हैं, फॉरेस्ट को फॉर एग्जांपल ले लेते हैं, एक हैबिटेट हमने लिया फॉर एग्जांपल फॉरेस्ट, तो इस फॉरेस्ट में क्या क्या है, सबसे पहले जो एक इसका लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो उस फॉरेस्ट में हैं, लिविंग क्या क्या होंगे फॉरेस्ट में, लिविंग क्या क्या होंगे, प्लांट्स, ट्रीज और बाकी जो भी इसमें कैटेगरी होता है, क्लाइंबर क्रीपर वगैरह जो भी कुछ है, प्लांट्स ट्रीज हो गए, फिर एनिमल्स हो गए छोटे बड़े सब, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी जो भी होंगे, ये सब लिविंग हो जाएंगे। तो ऑल दीज लिविंग ऑर्गेनिजम्स फाउंड इन एनी हैबिटेट दे आर कॉल्ड इट्स बायोटिक कॉम्पोनेंट। बायोटिक कंपोनेंट यानी कंपोनेंट का मतलब हिस्सा, बायोटिक का मतलब लिविंग। तो इस हैबिटेट का जीवित हिस्सा क्या है, बायोटिक कंपोनेंट क्या है, ऑल द लिविंग ऑर्गेनिजम्स लिव। बायोटिक आज के डेट में कंपनी भी है, ठीक है, हाँ वो प्रोनाउंस बायो, हालांकि स्पेलिंग वो ऐसे लिखते हैं, थोड़ा सा स्टाइल में जर्मन लिख देते हैं बायोटिक, किरण शाह मजुमदार का कंपनी है, तो ये बहुत अच्छे इसके प्रोडक्ट्स होते हैं, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स, साबुन तेल वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हाँ तो बायोटिक है, नहीं बायोटिक भी है और ए बायोटिक भी है, तो बायोटिक जो है मतलब लिविंग और ए बायोटिक का मतलब नॉन लिविंग, सीधा है।
तो कोई भी जो हैबिटेट होता है वो किससे मिलके बना होता है, दो चीज़ों से, एक होते हैं बायोटिक और दूसरे होते हैं एबायोटिक। बायोटिक में क्या आ जाते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म्स, जो अभी आपने ऊपर देख लिया, लिविंग ऑर्गेनिज्म्स, और इसमें जो होते हैं नॉन लिविंग जो भी चीज़ें। नॉन लिविंग क्या होगा, तो नॉन लिविंग होगा ज़मीन, मिट्टी, पत्थर, पानी, हवा, सूर्य की, ठीक है, जो भी कुछ है। तो हमने यहाँ देखा बायोटिक किसको बोलते हैं, द लिविंग। तो द ऑर्गेनिज्म्स, ऑर्गेनिज्म्स जिसमें कि प्लांट्स और एनिमल्स, और एनिमल्स जब हम कहते हैं तो उसमें छोटे बड़े माइक्रो सब आते हैं, ये नहीं एनिमल्स में हम खाली शेर और चीता का सोचेंगे, ठीक है ना, जो वहाँ छोटे छोटे चूहे खरगोश भी होंगे और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होंगे, जो कीड़े के इंसेक्ट्स भी हों या आपके ये सब भी हों, वायरस फंगी बैक्टीरिया सब, दे ऑल कॉन्स्टिट्यूट ऑर्गेनिज्म्स। ऑर्गेनिज्म का मतलब ये सब है, और पेड़ पौधे का मतलब ये नहीं कि झाड़ियों को नहीं लेंगे, नीचे जो काई फाई जैसे मॉस लाइकेंस उनको नहीं लेंगे, सब को लेंगे। तो ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म्स, ऑल द प्लांट्स, ऑल टाइप्स ऑफ प्लांट्स एंड ऑल टाइप्स ऑफ एनिमल्स, दे ऑल टूगेदर दे फॉर्म द बायोटिक कॉम्पोनेंट, लिविंग कॉम्पोनेंट, समझ में आ गया। और द नॉन लिविंग थिंग्स सच एज रॉक्स, सॉइल, एयर, वाटर इन द हैबिटेट कॉन्स्टिट्यूट इट्स एबायोटिक कॉम्पोनेंट। और जो नॉन लिविंग चीज़ें होती हैं, जीवित चीज़ें नहीं होती है, जैसे मिट्टी, पत्थर, हवा, पानी, ये सब चीज़ें जो वहाँ पाई जाती हैं उस हैबिटेट में, वो उसको उसका एबायोटिक यानी नॉन लिविंग कॉम्पोनेंट हिस्सा कहते हैं। तो कोई भी जो हैबिटेट है वो दो चीज़ों से मिल के बना होता है, जीवित और अजीवित, लिविंग नॉन लिविंग, उसको हम कहते हैं बायोटिक एबायोटिक। बायोटिक में लिविंग आ गया, एबायोटिक में नॉन लिविंग आ गया। तो लिविंग को छोड़ के जो भी वहां है, लिविंग जो आपने देखा कि ऑल टाइप्स ऑफ प्लांट्स, ऑल टाइप्स ऑफ एनिमल्स, उनको छोड़ के बाकी जो भी कुछ वहां मौजूद है वो सब आ जाएगा किसमें, एबायोटिक में, ठीक है। अब जैसे आप यहां, हम आपको लिखाया कि द नॉन लिविंग थिंग्स सच एज रॉक्स, सॉइल, कहां पीछे देख रहे हैं, रॉक्स, सॉइल, एयर, वाटर, ये नॉन लिविंग है, एबायोटिक। व्हाट अबाउट सनलाइट, व्हाट अबाउट द हीट, सब एबायोटिक में आ जाएगा। जो भी कुछ होगा, एनीथिंग विच इज नॉट लिविंग इट विल बी इन एबायोटिक, फुल स्टॉप। लिख लेंगे इसमें सनलाइट एंड हीट, इसमें फुल स्टॉप के बाद नीचे खाली लिख लेंगे सनलाइट एंड हीट ऑल्सो कम इन दिस, या आगे लिख लीजिए। सनलाइट प्लस हीट ऑल्सो, तो गर्मी पाई जाती है या ठंड पाई जाती है कहीं कहीं, तो ये सब भी टेम्परेचर जो है, ये भी रेनफॉल, टेम्परेचर, रेनफॉल, ठीक है, प्रेशर, विंड्स, सब कुछ, वो सब एबायोटिक में आ जाएगा, नॉन लिविंग में आ जाएगा, ठीक है। अब इसको कभी कभी आपको बायोटिक फैक्टर्स भी लिख देता है कंपोनेंट, तो उससे कंफ्यूज नहीं होना है, वो कंपोनेंट बोले या फैक्टर बोले, बात वही है। हाँ, बायोटिक कंपोनेंट लिखा रहे, बायोटिक फैक्टर बोले, एबायोटिक फैक्टर बोले, मतलब उसका वही है, हिस्सा, हैबिटेट का हिस्सा, यानी ये हैबिटेट का बायोटिक पार्ट है और ये एबायोटिक पार्ट है, ये लिविंग पार्ट है, ये नॉन लिविंग पार्ट है। अब उस पार्ट के लिए आप फैक्टर यूज़ कीजिए, कंपोनेंट यूज़ कीजिए, या जो भी वर्ड यूज़ कीजिए, उसमें कन्फ्यूज नहीं होना है, ठीक है। जहाँ बायोटिक एबायोटिक आए तो वहाँ आपको समझ लेना है लिविंग और नॉन लिविंग की बात हो रही है। yes,
चलिए ये समझ गए, लाइए थोड़ा सा पानी पिलाइए। ओके नाउ, सो नाउ वी हैव अंडरस्टूड द टू वेरी इंपॉर्टेंट टर्म्स इन बायोलॉजी, दैट इज हैबिटेट एंड अडेप्टेशन। अडेप्टेशन आपको समझ में आ गया, हैबिटेट समझ में आ गया। अब यहाँ पर एक छोटी सी बात है अडेप्टेशन से जुड़ा हुआ कि बस जो मैंने जैसे स्किन का एग्जाम्पल दिया था आपको, तो उसी तरह के जो शॉर्ट टर्म चेंजेस होते हैं उनको हम अडेप्टेशन ना कह के एक्लाइमेटाइजेशन कहते हैं। जो शॉर्ट टर्म जैसे स्किन का जो हुआ, ठीक है, जब तक हमारा टेम्परेरी हो रहा है, थोड़ी देर के लिए हो रहा है, उसको हम कहते हैं एक्लाइमेटाइजेशन। लेकिन जब ये परमानेंट हो जाता है तो वो हो जाता है अडेप्टेशन। ठीक है, यहाँ नहीं पूछा जाएगा आपको, लेकिन यूपीएससी में ये पूछ देते हैं, ठीक है, कि एक्लाइमेटाइजेशन क्या है और अडेप्टेशन, इन दोनों में क्या फ़र्क है। तो जो शॉर्ट टर्म चेंज होता है, समझ गए, अडेप्टेशन मैंने आपको क्या कहा, जो हजारों साल में हुआ, जो लाखों साल में हुआ, जो परमानेंट हो गया। तो जैसे हम अगर धूप में, जैसे मैंने अपना एग्जाम्पल दिया कि हम स्कूल से जब 10 दिनों के लिए गए थे तो हमारी स्किन डार्क हो गई थी, तो वो क्या था, वो एक्लाइमेटाइजेशन था, शॉर्ट टर्म चेंज था, शॉर्ट टर्म था, थोड़े समय के लिए, कुछ दिनों, कुछ महीनों या साल भी हो सकता है। लेकिन वही जब परमानेंट चेंज हो जाए या ओवर लॉन्ग पीरियड हो, सैकड़ों साल में जो होता है, तो परमानेंट चेंज हो जाए। जैसे मैंने कहा कि साउथ इंडिया के लोग हैं, उनका कलर ही परमानेंट डार्क हो गया, क्योंकि भाई वो हजारों सैकड़ों लाखों साल से वहीं रह रहे हैं और उसी धूप में उसी गर्मी को बर्दाश्त करना है पीढ़ी दर पीढ़ी, तो उनकी स्किन का परमानेंट कलर डार्क हो चुका है। और जो लोग पहाड़ों में रह रहे हैं सदियों से, सैकड़ों सालों से, हजारों सालों से, उनका स्किन का कलर फेयर हो चुका है। ठीक है, तो इस तरह से स्किन का एक तरह से कलर ही बन गया है। और स्किन का ही नहीं, बहुत सारा होता है, बाल वाल, आंख, बहुत सारे होते हैं। जब डिटेल में स्टडी करेंगे तो हर चीज में आपकी आंख देखिएगा, 10 जगह का सबका आंख अलग अलग शेप होगा, बाल होगा, सबके बाल का थोड़ा कलर, उसका टेक्सचर वे सब अलग होगा, शरीर का कद काठी, नाक मुंह चौड़ा, सीना कंधा, पैर हाथ उंगलियां सब अलग होती है। काठी बॉडी स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऑफ द बॉडी, कितना चौड़ा है, कितना लंबा है, कितना मोटाई है, ये सब। तो जब ये ओवर द लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम होते हैं चेंजेस या परमानेंट हो जाते हैं तो उनको हम कहते हैं अडेप्टेशन, और जब शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होते हैं तो दैट इज कॉल्ड एज एक्लाइमेटाइजेशन। एक्लाइमेटाइजेशन क्या, दो वर्ड से बना, एक प्लस क्लाइमेटाइजेशन, यानी जैसा कहते ना, जैसा माहौल वैसा ढल जाना है, जैसा देश वैसा भेष, मतलब उसके अनुसार हो जाना, ये प्रीफिक्स अनुसार, तो जैसा क्लाइमेट है वैसा हो जाना, एक्लाइमेटाइज। क्लाइमेट जैसे हम जाते हैं, आप देखिए, जैसे कि मैं बता रहा हूँ, जैसे आप केरला में चले जाए, तमिलनाडु चले जाए, वहाँ मतलब मनुष्यों के शरीर पर बाल बहुत होते हैं, ताकि क्यों, गर्म क्षेत्र है, पसीना निकलना जरूरी है,
पसीना नहीं निकलेगा, मर जाएगा आदमी उबल के वैसे ही गर्मी से। तो बाल वहाँ बहुत होते हैं शरीर पर, ठंडे जगहों में चले जाइए बाल आपको बहुत कम मिलेगा शरीर पर, क्योंकि उनको स्वेटिंग की जरूरत नहीं है। आप तमिलनाडु में चले जाइएगा, यहाँ के पुरुषों से ज्यादा बाल वहाँ की महिलाओं के शरीर पर होते हैं। वहाँ का आप महिला का हाथ देख लीजिएगा, यहाँ के पुरुष फेल है उनके, उतना बाल रहता है। क्यों? क्योंकि वो वहाँ का बायोलॉजिकल नीड है, वहाँ पसीना निकालना जरूरी है देह से, जितना ज्यादा पसीना निकलेगा उतना वो सर्वाइव कर सकते हैं नेचुरली। तो स्वेटिंग की जरूरत है, और पहाड़ों में चले जाइए वहां आपको बाल नहीं मिले क्योंकि वहां स्वेटिंग की जरूरत नहीं है, समझ गए? तो ये सब क्या है, परमानेंट हो चुका है, वो रह रहे हैं हजारों साल से वहां, सैकड़ों साल से, तो उसके अनुसार बॉडी ही वैसा हो चुका है कि जो भी होंगे मेल हो या फीमेल, उनके शरीर पर, चेहरे पर, हर जगह बाल बहुत होता है क्योंकि स्वेटिंग का जरूरत है। और वही यहां पुरुषों को भी देख लीजिए, ठंडे क्षेत्र में जो रहते हैं उनके शरीर पर उतने बाल नहीं होते हैं क्योंकि स्वेटिंग की जरूरत नहीं है। गर्म क्षेत्र में देख लीजिए, भालू जैसा बाल रहेगा पूरे शरीर में क्योंकि पसीना बहुत निकालना है, ठीक है? तो लॉन्ग टर्म जो चेंजेस होते हैं दे आर कॉल्ड एज अडेप्टेशन, शॉर्ट टर्म चेंजेस जो होते हैं वो होता है एक्लाइमेटाइजेशन। ओके, जैसे देखिए बिहार के बच्चे हैं जाते हैं दिल्ली तो मैं तय करने लगते हैं, और बिहार में रहेंगे तो हम बोलेंगे, ठीक है? तो दिल्ली की भाषा बोलना शुरू कर देते हैं, वो भी क्या है, एक्लाइमेटाइजेशन है। अगर वहाँ गए दिल्ली एक आध साल के लिए रहे दोस्त, तो वो दिल्ली की भाषा बोलना शुरू कर देते हैं, फिर वो यहाँ आते हैं बिहार के लोग को लगता है अरे ये अलग भाषा बोल रहा है हमसे, जो है उसी के सगे संबंधियों को, माँ बाप भाई बहन को लगता है अरे अलग भाषा बोल रहा है, ठीक है? इनफैक्ट वेंट टू दिल्ली फॉर फर्स्ट टाइम टू स्टे देयर व्हेन आई वाज यंग एंड आई स्टार्टेड, जो होता है कि भाई जहाँ रहिएगा वहाँ की भाषा अपने आप बोलते बोलते आ जाएगी, तो आई स्टार्टेड, तो माय फ्रेंड्स इवन ऑब्जेक्टेड कि अरे क्या तुम किस तरह से बात कर रहे हो भाई, अपनी पहली जो भाषा थी वैसे क्यों नहीं बात कर रहे। दे स्टार्टेड टू फील समथिंग डिफरेंट कि भाई अब ये वहाँ अलग टाइप से बोल रहा है। आई एम टेलिंग यू माई फ्रेंड स्पेसिफिकली सेड कि यार तुम मैं क्यों इतना कर रहे हो, हम क्यों नहीं पहले की तरफ बोलते, ठीक है? तो दैट इज ऑल्सो वॉट अ शॉर्ट टर्म एक्लाइमेटाइजेशन, आपकी आदतें बदल जाती हैं। हाँ हाँ, यहाँ क्या बोलेंगे, हाँ हाँ हम कल पटना गए थे, हम कल रांची जा रहे हैं, और वहाँ मैं कल रांची जा रहा हूँ, ठीक है? वहाँ वाला कंफ्यूज, हम बोल रहा है या और भी कोई साथ में जा रहा है क्या? हम तो प्लूरल वर्ड है, हम का मतलब कई लोग। खैर, तो दिस इज ऑल्सो, मतलब हर चीज में बदलाव आ जाता है, आपके खाने पीने की आदतें, रहने की आदतें, बोलने के तौर तरीके, उठने बैठने, तो हर चीज में बदलाव, और इंसानों में नहीं हर जीव जंतु में आ जाता है, ठीक है? तो जैसे आप देखेंगे कि एक कॉल, मतलब कई बार ऐसा होता है कि जैसे देखिए आप कहते हैं कि जैसे आपने एक, जैसे चिड़िया है, आपने एक पाल रखी है चिड़िया, मान लीजिए आप एक चिड़िया को पाल रखे हैं, उसको आप खुली जो बाकी चिड़िया उनके बीच में अगर छोड़ देते हैं उसको मार डालती है, उसको अपने ग्रुप में नहीं लेती, क्योंकि वो जो आदमियों के साथ रह रहा है उसका आदतें अलग हो जाता है। आप कभी छू भी देंगे चिड़िया के बच्चे को, उसको फिर मार देती है। इसलिए कहा जाता है कि जीव जब ग्रो कर उसमें नहीं उसको छूना करना चाहिए अननेसेसरी, उसके बच्चे, उसका अंडा को आप छू दिए उसको फोड़ देंगे, अपने ही अंडे को फोड़ देंगे, अपने ही बच्चे को मार देंगे, उसे लगता है अब ये दूसरे का हो गया है, उसको मतलब ये सब बहुत सेंसिटिव होते हैं, उसको स्मेल, आप छूते हैं आपके पसीने आपका बॉडी का स्मेल उसके उसमें आ जाता है, उसको लगता है ये दूसरे के साथ मिल गया, अब ये दूसरा हो गया, दुश्मन हो गया, उसको मार देगा, अपने ही बच्चे को मार देगा। तो एनिमल्स में ये बहुत स्ट्रॉन्ग इंस्टिंक्ट्स होते हैं। तो इसलिए जो है, तो चेंजेस मैंने कहा कि जो एक आप किसी जो फ्री रहने का जिसको आदत है, आप देखिए कि इनफैक्ट कुत्तों में, अगर आप कुत्ता पाल के रखते हैं,
और उसको आप घुमाने ले जाते हैं, गली के कुत्ते देख लीजिए लड़ाई शुरू हो जाती है दोनों में, गली के कुत्ते उसको दौड़ाएंगे और ये उनको दौड़ाएगा, दे फील, जबकि कुत्ता ही है वो भी, हो सकता है सेम वैरायटी भी हो, लेकिन वो आपके साथ रह रहा है जो उसकी आदतें चेंज हो गई, उसका बिहेवियर चेंज हो गया, और वो भी उनको एक फॉरेन की तरह, एलियन एलिमेंट्स की तरह देखता है कि ये दूसरा तरह का है। वो फ्री रहता है, उसका लिविंग हैबिट अलग होता है, वो किसी के अंडर में, किसी के घर में, किसी के एरिया, किसी पर डिपेंडेंट होके नहीं रहता है। तो समझ रहे हैं कैसे, तो ये सब जो शॉर्ट टर्म चेंजेस होते हैं एक्लाइमेटाइजेशन कहते हैं, लॉन्ग टर्म जो चेंजेस होते हैं अडेप्टेशन होता है। मान लीजिए, ध्यान रखिएगा, कभी पूछ दिया, बीपीएससी में नहीं पूछेगा, यूपीएससी के लायक क्वेश्चन है, लेकिन मान लीजिए आजकल पूछ दे रहा है, कुछ भी लेवल बढ़ता जा रहा है सबका। एक लाइन बस लिख लीजिए यहां पर नोट करके, स्टार मार्क दे दीजिए, शॉर्ट टर्म चेंजेस इन बिहेवियर कॉमा BIOUR कॉमा लिविंग हैबिट्स एटसेट्रा आर कॉल्ड एक्लाइमेटाइजेशन ACCLIMATISATIOL। ठीक है, इसके लिए बहुत अच्छा मुहावरा है, जैसा देश वैसा भेष। ठीक है, हाँ, वेयर एज, इसी में हाँ लिख लीजिए, वेयर एज लॉन्ग टर्म चेंजेस are called adaptation. ठीक है, चलिए एक पॉइंट होता क्या है कि शुरुआत शॉर्ट टर्म से ही होता है। जैसे मैंने बताया कि अभी आप थोड़ी देर धूप में चले गए, आपका स्किन का रंग डार्क हो गया, आ गए फिर फेयर हो गया, फिर अगले दिन गए फिर डार्क हो गया, फिर शाम को आ गए रात भर में फिर से फेयर नेचुरल हो गया। लेकिन मान लीजिए कि आप अब शॉर्ट टर्म लगातार हो रहा है, लगातार और ज़्यादा समय तक हो रहा है, ज़्यादा समय आपको अब मतलब गर्मी में ही रहना पड़ा, तो धीरे धीरे आपके स्किन का कलर डार्क हो जाएगा। आप खुद अपने बॉडी में नोटिस करिएगा, जाइएगा पूरा कपड़ा उतार के देखिएगा, आप देखेंगे कि जो बॉडी पार्ट्स आपके, आप देखिएगा अपना ही बॉडी में, हाँ, आप देखेंगे जो बॉडी पार्ट आपका एक्सपोज्ड रहता है धूप में उसका कलर थोड़ा डार्क होगा। हाँ हाँ, देखिए वाइट इस, तो जो आपको सनलाइट में पार्ट ज़्यादा एक्सपोज्ड होगा, हाँ, तो वो आपको डार्क कलर होगा, और जो बॉडी पार्ट कवर्ड रहता है कपड़ों से वो आप देखिएगा फेयर थोड़ा कलर में होगा। तो शॉर्ट टर्म ही लगातार होते होते लॉन्ग टर्म परमानेंट हो जाते हैं, तो वो एक्लाइमेटाइजेशन से अडेप्टेशन में कन्वर्ट हो जाते हैं। पहले जिराफ का भी गर्दन छोटा था बकरी की तरह, ठीक है, तो धीरे धीरे हुआ क्या कि पेड़ पौधों का पत्तियां नीचे का खत्म हो गया, ऊंचे पर ही था पत्तियां और उसको पहुंच नहीं पाता था, अब जंप करके किसी तरह जंप उछल उछल के खाता था, उछलते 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 गर्दन में जोर लगाते लगाते धीरे धीरे उसकी गर्दन लंबी होती चली गई, धीरे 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 होते होते ओवर द सेंचुरीज एंड मिलेनियम
उसकी गर्दन इतनी लंबी, बॉडी तो छोटा ही रहा लेकिन गर्दन इतनी लंबी हो गई कि वो दो माले पर भी अगर है तो उस पर भी खा सके आराम से। किसका? जिराफ का वजन बहुत ज्यादा नहीं होता है, ठीक ठाक होता है। हाँ, एक आध टन तो होता ही होगा, कम भी होता है क्योंकि दुबला पतला होता है, बॉडी बहुत बल्की नहीं होता है उसका, खाली लंबा उसका गर्दन लंबा होता है सर। हाँ चलिए, तो समझ गए, एडेप्टेशन आपने समझ लिया अच्छे से, हैबिटेट को आपने अच्छे से समझ लिया। हैबिटेट क्या है? नेचुरल लिविंग प्लेस, ठीक है, और वहाँ उसकी वो हैबिटेट उसकी सारी ज़रूरतों को भी पूरा करता है, जो बेसिक नीड्स होती है क्या है, फूड है, एयर, वाटर, शेल्टर, ठीक है, इन सबको पूरा करता है, नेचुरल होना चाहिए। अब जू जो है, पटना जू किसी का हैबिटेट नहीं होगा, ठीक है, कलकत्ता जू किसी का हैबिटेट नहीं होगा, हैबिटेट उसका जहाँ था वहीं होगा। और फिर हैबिटेट में क्या क्या होता है कॉम्पोनेंट्स, हैबिटेट किसी का भी एक तो बहुत तरह का होता है, आपने देखा टेरेस्ट्रियल हैबिट, जनरली हम लोग दो कैटेगरीज में बांटते हैं, टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक, लेकिन होते बहुत सारे, एरियल भी, हवा वाले भी हैबिटेट होते हैं, ज़मीन के अंदर भी होते हैं, बहुत तरह के होते हैं, लेकिन फिलहाल हमने जो दो सिंपल हैबिटेट्स को देखा, एक जो ज़मीन पर होते हैं उनको हम टेरेस्ट्रियल कह देते हैं, जो पानी में हैबिटेट होते हैं उनको हम पानी से जुड़ा हुआ उसको एक्वेटिक कहते हैं। ज़मीन पर के हो गए जंगल, पहाड़, ठीक है, ये सब आपके माउंटेन्स, फॉरेस्ट्स, कोस्टल एरिया, डेजर्ट्स, जितना भी सब ज़मीन पर पाया जाने वाला है ये सब टेरेस्ट्रियल हैबिटेट हो गए। और जो पानी में जैसे कि नदी, तालाब, झील, समुद्र, महासागर, ठीक है, रिवर्स, पॉन्ड्स, लेक्स, ओशन, सीज एक्सेट्रा, ऑल दीज आर एक्वेटिक हैबिटेट्स। टाइप ऑफ हैबिटेट समझ गए, दो अभी हमने ब्रॉड पढ़ा। और हैबिटेट, कोई भी हैबिटेट चाहे वो टेरेस्ट्रियल हो एक्वेटिक हो, उसमें दो तरह के हिस्से होते हैं, कुछ जो है उसके अंदर जो कि लिविंग पार्ट्स होते हैं, लिविंग होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिनको हम बायोटिक फैक्टर्स या बायोटिक कॉम्पोनेंट्स कहते हैं, जिसमें कि ऑल टाइप्स ऑफ प्लांट्स एंड ऑल टाइप्स ऑफ एनिमल्स आ जाते हैं। और बाकी जो नॉन लिविंग नॉन लिविंग हिस्से होते हैं, जैसे कि सॉइल, वहाँ की मिट्टी, वहाँ के पत्थर, वहाँ की हवा, वहाँ का पानी, वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ की हवा, वहाँ का सनलाइट, जो भी कुछ है जो नॉन लिविंग है वहाँ, वो सब एबायोटिक कंपोनेंट्स या एबायोटिक फैक्टर्स, ठीक है, ये उस हैबिटेट का होते हैं। यहाँ तक समझ गए? अब आगे देखते हैं। हाँ, सपोज करिए कि हम कोई जो है प्लांट, आप पौधा रोपते थे, हम लोग सब पौधा उगाते थे, तो हम कोई मान लीजिए प्लांट को ग्रो करते हैं, प्लांट को हम कोई ग्रो करना चाहते हैं, तो या तो आप उसका पौधा छोटा सा लगाइए या बीज लगाइए, जो भी तरीका हो, या तो आप उसका बीज लगाएं और यू टेक अ स्मॉल प्लांट एंड पुट इट इन द सॉइल, ठीक है, उसके हम लोग ग्रोथ को स्टडी करेंगे। नेक्स्ट पैरा से लिखेंगे, वी नो दैट प्लांट्स ग्रो फ्रॉम सीड्स फुल स्टॉप। लेट अस स्टडी सम एबायोटिक फैक्टर्स, एबायोटिक फैक्टर्स एंड देयर इफेक्ट ऑन द सीड्स इफेक्ट्स। हाँ, on the seeds as they grow into
एज दे ग्रो इनटू यंग प्लांट्स फुल स्टॉप। ठीक है, तो अब यहां देखेंगे कि सीड से भी ग्रो करता है, बेसिकली सीड से ग्रो करता है, लेकिन आप उसका कोई पौधा भी लगा दें, छोटा सा सैंपल या बड कोई प्लांट का टुकड़ा लगा देते हैं, उससे भी ग्रो कर जाता है प्लांट। सबसे पहले इसका सिंपलेस्ट केस देखेंगे कि जब आपको हमने स्प्राउटिंग के बारे में बताया था, स्प्राउटिंग याद है? हाँ, अंकुरित करना। आपने क्या किया था, कुछ चने या मूंग के बीज लिए थे, दाने लिए थे, उसको आपने पानी में पहले भिगो के छोड़ देते हैं थोड़ा समय, उसके बाद पानी से निकाल के उसको किसी कपड़े में लपेट के या किसी बर्तन में ढक के हवादार, जिसमें हवा आ सके जा सके, पैक नहीं करना है, और उसको रख देते हैं, तो आप देखते हैं कि उसमें से निकलने लगता है कुछ वाइट वाइट, वो जर्मिनेट हो जाता है, स्प्राउट कर जाता है, उसको आप खाने के लिए इस्तेमाल। सबसे सिंपलेस्ट केस है, ठीक है। हाँ, तो वहाँ जो है आपने क्या देखा कि वहाँ आपने किसी सीड लिया, मान लीजिए मूंग है, मूंग का जो दाने लिए, सीड है बेसिकली उसका, उसको आपने क्या किया, सबसे पहले वाटर, एयर तो है ही, उसमें रखा, उसके बाद उसको आपने निकाल के एयरेटेड ठीक से उसमें रख दिया, हवादार इसमें रख दिया, तो क्या हुआ कि वो जर्मिनेट हो गया, उसमें से रूट एंड शूट निकलना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब उसको आप क्या करते हैं कि उसको आप जो है बंद करके कोई उसमें रख दीजिए, किसी बंद आलमीरा में बंद करके पैक करके रख दीजिए कि जिसमें बिल्कुल रोशनी ना है, ठीक है, या किसी बड़े ठंडे जगह रख दीजिए, आप उसको फ्रिज में रख दीजिए, ठीक है। आप देखिएगा कि जो पैक करके आप जिसको अगर कहीं रख दिए थे लाइट में, वो बहुत कम जर्मिनेट करेगा, ग्रो नहीं करेगा, ठंडे में रख दिए थे वो नहीं जर्मिनेट करेगा प्रॉपरली, ठीक है, और जबकि एक को खुले एरिया में रखे थे जहां उसको सुबह होने पर रोशनी भी आती है, हवा भी आती है ठीक से, टेम्परेचर भी नॉर्मल है, वो देखिएगा बड़ी तेजी से जर्मिनेट करेगा, तुरंत उसमें से लंबे लंबे बिल्कुल निकलना शुरू हो जाएगा जड़ जैसा, और बाकी में छोटा छोटा मुंह नाम का बस रह जाएगा, उतना ही छोटा। जर्मिनेट, जर्मिनेशन, स्प्राउटिंग, उसी को जर्मिनेट कहा जाता है, वही ना अंकुरित होना हुआ, ठीक है, उसी को स्प्राउटिंग, या स्प्राउटिंग का मतलब ही वही हुआ, वो निकलना, जो आप पूछ रहे हैं ना, स्प्राउटिंग वही होता है, किसी चीज में से निकलता है ना कोई चीज, उसको स्प्राउटिंग कहा जाता है। हाँ हाँ, व्हाइट कलर का जो निकलता है उसी को इसीलिए स्प्राउटेड कहते हैं, स्प्राउटेड ग्राम, अंकुरित चना, अंकुरना। तो उसी को स्प्राउटिंग कहते हैं, जर्मिनेशन कहते हैं। हाँ, सुबह खाइए, किसी टाइम सुबह खाइए तो अच्छा है, नहीं तो कभी भी खाइए। हाँ, तो बहुत अच्छा, अच्छा नहीं अमृत है वो इस जीवन के लिए। फायदा ये रहेगा कि हेल्दी रहिएगा, फिट रहिएगा, शरीर के सारे अंग अच्छे से काम करेंगे, शरीर में अननेसेसरी फैट वगैरह नहीं जमा होगा, सारे ऑर्गन फर्स्ट क्लास काम करेंगे, यही फायदा होगा। जो भी अंग है ठीक से रहेगा, काम करेगा, किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, न विटामिन न प्रोटीन, आँख ठीक से काम, हर बॉडी का ऑर्गन काम करेगा। यस, नाउ तो यहां हम देख रहे हैं कि जो एबायोटिक फैक्टर्स क्या क्या हैं, एयर हवा, वाटर, पानी, लाइट, लाइट, लाइट का मतलब लाइट, और जो कि लाइट का हमारा सोर्स क्या है, सनलाइट, नेचुरल लाइट का, पवन, एयर हवा। दोनों में क्या फर्क है?
मूविंग एयर इज कॉल्ड विंड, पढ़े तो हैं ज्योग्राफी में, चलती हुई हवाई पवन है, वायु। हवा जब बह रही है तो उसको विंड कहते हैं, रुकी हुई है तो हवा है खाली। मूविंग एयर इज कॉल्ड विंड, सिंपल। एयर इन मोशन इज कॉल्ड विंड। हाँ, ध्यान, हवा है जो हमारे अभी यहाँ है, हवा है, ये जब चलने बहने लगेगी तो उसको हम पवन कहने लगते हैं, विंड कहने लगते हैं, सिंपल बात। तो एयर, वाटर, लाइट एंड हीट, दीज आर द इम्पॉर्टेंट एबायोटिक फैक्टर्स दैट अफेक्ट द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स। लिख लीजिए, क्या लिखे, इंटू यंग प्लांट, फुल स्टॉप। वी स्टडीड, दैट when the seeds turned into a sprout, turned, T-U-R-N-E-D, turned into a sprout, R-O-U-T, sprout, comma, it is said to have, germinated. देखिए साइंटिफिक वर्ड है germinated, कॉमन वर्ड है sprouted. Germinated, G-E-R-M-I-N-A-T-E-D. फुल स्टॉप, जर्मिनेटेड को अंडरलाइन कर लीजिए। ये बायोलॉजिकल टर्म है, ठीक है, उसका हमने कॉमन इंग्लिश में पुकारू नाम कर दिया कि स्प्राउटेड कर दिया सीधे सीधे, जबकि स्प्राउट क्या होता है, मैंने बोला जो उसमें से निकलता है अंकुर, जो व्हाइट कलर का निकलता है रूट एंड शूट, जो कि देखिए पहले तो एक ही निकलता है, फिर उसमें एक ऊपर की ओर बढ़ता जाता है, एक नीचे की ओर बढ़ता जाता है, तो एक शूट का काम करता है और एक रूट का काम करता है। हाँ हाँ, नीचे रूट, तो उसी को हम स्प्राउट कहते हैं, जो उसमें से अंकुर व्हाइट कलर का निकलता है उसी को स्प्राउट कहते हैं। अब उसको ही हमने स्प्राउटेड स्प्राउटेड कहना शुरू कर दिया जर्मिनेटेड को, खैर, जर्मिनेटेड फुल स्टॉप। दिस इज द बिगिनिंग, आर ओ यू टी, सिंपल स्प्राउट, सब आपको पढ़ा मैंने, इसीलिए बोला आपके दिमाग से उतर जाता है, सब आपको डिटेल में लिखाया जा चुका है। जर्मिनेटेड फुल स्टॉप, कोई बात नहीं, चलिए। दिस इज द, बिगिनिंग होता है, डबल एन आई एन जी, करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजा, प्रैक्टिस मेक्स, बार बार जब करिएगा ना, बार बार लिखिएगा, बार बार पढ़िएगा, बैठ जाएगा दिमाग में, कोई बात नहीं, हो जाए। देखिए हम सब ने प्रैक्टिस से ही सीखा है उसे, मैं भी जब छोटा था आपकी तरह तो मुझसे भी तो गलतियां होती थी, इसी तरह से मेरे टीचर ने सुधारा तो हम सीखे, बहुत लोग नहीं सीखे, आज भी वही गलतियां करते हैं इस उम्र में, ठीक है। हाँ, तो एवरीवन लर्न्स बाय प्रैक्टिस इटसेल्फ, प्रैक्टिस उसको जितना कीजिएगा, जितना लिखिएगा, पढ़िएगा बार बार, सही चीज दिमाग में बैठ जाएगा। हाँ, फुल स्टॉप। दिस इज द बिगिनिंग ऑफ लाइफ, बिगिनिंग ऑफ लाइफ ऑफ
अ न्यू प्लांट यानी जब स्प्राउट होता है, निकलता है, अंकुरित होता है, जर्मिनेट होता है कोई सीड, तो ये उसके एक नए पौधे के जीवन की शुरुआत होती है। दिस इज द बिगिनिंग ऑफ अ लाइफ ऑफ अ न्यू प्लांट। वहां से फिर वो एक नया पौधा जन्म लेता है, वही वो जन्म ले, जैसे एक बच्चा जन्म लेता है, एक नए जीवन की शुरुआत। अब वो बच्चा ग्रो करेगा, एक बड़ा ग्रो करेगा बच्चे से शिशु, फिर युवा होगा, आदमी बनेगा, फिर बूढ़ा होकर फिर वो खत्म हो जाएगा। उसी तरह एक पौधा है, जब वो एक बीज अंकुरित होता है तो एक नए पौधे के जीवन की शुरुआत होती है, ठीक है, न्यू प्लांट, फुल स्टॉप, ठीक है। लिखिए आगे, वी सी दैट the growth of these sprouted seeds into plants is different in case of difference in availability availability of water, air, light and heat। यानी सबको आप इन सब की अलग अलग अवेलेबिलिटी उपलब्धता करते हैं। किसी को पानी मिलता है, किसी को नहीं मिलता। पानी बिना सूखे में रख दीजिएगा तो स्प्राउट करेगा, नहीं करेगा। और स्प्राउट करने के बाद आप पानी से बिल्कुल सूखे ड्राई एरिया में रख दीजिएगा, धूप में रख दीजिएगा बिना पानी के, तो क्या होगा, फिर से सूख के वो वैसे ही बीज हो जाएगा या मर जाएगा। तो वाटर है, उसी तरह एयर, हवा, उसको एयर टाइट में पैक करके जाए, ऐसे जगह रख दीजिए एयर बिल्कुल नहीं है, धुआं है, ग्रो करेगा, मर जाएगा, मुरझा जाएगा। लाइट है या नहीं है, हीट, टेम्परेचर अलग अलग, किसी को ठंडा, गर्म, नॉर्मल, तो सबका उसके अकॉर्डिंग डिफरेंट ग्रोथ होगा, हीट एटसेट्रा। फुल स्टॉप। वी रियलाइज दैट एबायोटिक फैक्टर्स लाइक एयर, वाटर, कॉमा, लाइट एंड हीट आर वेरी इंपॉर्टेंट for the growth of plants full stop in fact, abiotic factors are important
आर इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म्स, फॉर ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म्स, फुल स्टॉप। ठीक है, लिखेंगे इसमें, नेक्स्ट लाइन से लिखेंगे। नेक्स्ट लाइन से वी फाइंड दैट ऑर्गेनिज्म्स एग्जिस्ट, ऑर्गेनिज्म्स exist in very cold as well as very hot climates, yes, full stop. Full stop. How do they manage to survive? How do they manage to survive? Question mark. तो अब ये सोचिए, हमने देख लिया कि जो एबायोटिक फैक्टर्स हैं यानी नॉन लिविंग जो हमारे, इसको फिजिकल फैक्टर्स भी कई बार कहते हैं, ठीक है, हैं? इसको ब्रैकेट में कहीं लिख लीजिए फिजिकल फैक्टर्स, कहीं कहीं इसको फिजिकल फैक्टर भी लिखा रहता है, एबायोटिक के ऊपर ब्रैकेट में फिजिकल फैक्टर लिख लीजिए, तो वहाँ मतलब फिजिकल जो भौतिक हैं, जो प्रकृति से जुड़े हुए हैं, तो एबायोटिक को ज्योग्राफी या और में फिजिकल भी सिंपल लिख देता है, फिजिकल फैक्टर्स। हाँ, ठीक है, ब्रैकेट बस। तो इन सब को फिजिकल फैक्टर्स भी कहते हैं, हवा, पानी, मिट्टी, सूर्य की रोशनी, गर्मी। तो ये हमने देखा कि इनका बड़ा ही, पौधों के केस में देखा, इन केस ऑफ प्लांट्स दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर देयर ग्रोथ, एंड नॉट ओनली प्लांट्स, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल द ऑर्गेनिज्म, सभी जीव जंतुओं के लिए, मनुष्यों के लिए भी, सबके लिए ये बहुत जरूरी आवश्यक होते हैं। तो अब हमने देखा कि जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो सभी जगह होते हैं, ठंडे जगह भी पाए जाते हैं, गर्म जगह भी पाए जाते हैं, बहुत ठंडे जगह, आप देखिए लद्दाख चले जाइए, वहाँ आदमी भी रह रहे हैं, ऑर्गेनिज्म की तो बात छोड़िए, आदमी रह रहे हैं तो ऑर्गेनिज्म तो वहाँ सैकड़ों होंगे, हजारों होंगे। और उसी तरह बहुत गर्म जगह आप अल्जीरिया वगैरह देश, जहाँ 55 डिग्री टेम्परेचर भी चला जाता है, हाँ, तो ऐसे देश में भी लोग रह रहे हैं, आदमी ही रह रहे हैं, तो जीव जंतु पेड़ पौधों की तो बात छोड़िए, तो भरे होंगे, जहां आदमी रह सकता है तो वहां पेड़ पौधे जीव जंतु हमसे बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, समझ गए, जहां आदमी रह रहा है मतलब वहां कोई भी जी जाएगा। तो इफ पीपल आर लिविंग देयर देन डेफिनेटली सो मेनी प्लांट्स एंड एनिमल्स विल बी फाउंड देयर। तो हाउ डू दे सर्वाइव, आखिर ये जीते कैसे हैं, आदमी भी या जीव जंतु पेड़ पौधे भी कैसे सर्वाइव करते हैं इतने एक्सट्रीम टेम्परे, कहीं एक जगह ठंड की बात है, आप अंटार्कटिका जा रहे हैं वहां भी आपको मिल जा रहे हैं सब, वहां भी जीव जंतु आपको मिल जा रहे हैं, इतनी ठंड, -60 -70, और एक्सट्रीम हॉट में भी आप जा रहे हैं वहां भी सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है। तो हाउ डू दे मैनेज टू सर्वाइव, कैसे सरवाइव करते हैं, लिखिए,
क्वेश्चन मार्क, हाउ डू दे मैनेज टू सर्वाइव क्वेश्चन मार्क. अडेप्टेशन, अडेप्टेशन इज द मेथड. यस, अडेप्टेशन इज द मेथड बाय विच ऑर्गेनिज्म्स गेट वेल एडजस्टेड, ऑर्गेनिज्म्स गेट वेल एडजस्टेड टू द क्लाइमेट. वेल एडजस्टेड टू द क्लाइमेट. बायोलॉजी में इसे ही हमने अडेप्टेशन का नाम दिया है, अनुकूलन. यानी किसी भी तरह के माहौल में चले जाए, ऑर्गेनिज्म में, जीव जंतुओं में एक ये शक्ति होती है अपने आप को वहां के माहौल में ढालने की, एडजस्ट करने की, और इसी को हम अडेप्टेशन कहते हैं. पहले तो शॉर्ट टर्म होता है तो एक्लाइमेटाइजेशन होता है, लॉन्ग टर्म हो जाता है तो वो अडेप्टेशन हो जाता है. तो अडेप्टेशन की वजह से बहुत ठंडे से ठंडे और गर्म से गर्म जगह पर भी कोई भी जीव जंतु पेड़ पौधे जीवित रह जाते हैं. ठीक है, तो अगर एक कोई पेड़ पौधा है उसको आप यहां रखे हुए हैं जहां पानी खूब है, देखिए बड़े बड़े चौड़ेदार पत्ते हो जाएंगे. उसी को आप चले जाइए ले आके सूखे जगह पर लेके चले जाइएगा जहां पानी नहीं मिलता है, देखिएगा धीरे धीरे उसके पत्ते सूख जाएंगे, पत्तों की जगह कांटे जैसे हो जाएंगे उसमें, या पत्ते बिल्कुल सिकुड़ जाएंगे उसके अगर पत्ते रहेंगे तो, और बिल्कुल ही पानी नहीं रहेगा तो बिल्कुल वो सिकुड़ के कांटे जैसे हो जाएंगे. आप देखिए यहां ही देखिए, एक ही जगह पर भी रहता है, अगर बिहार के ही पेड़ पौधों को लीजिएगा, बिहार में ही रहने पर तो भी मौसम के बदलने पर क्या होता है, पत्ते उगते हैं, खिलते हैं और गिर भी जाते हैं. तो बदलता मौसम, जब बारिश का मौसम है देखिए खूब नए पत्ते आ जाएंगे, चौड़े चौड़े पत्ते आ जाएंगे, हरे हरे पत्ते आ जाएंगे, पूरा खूबसूरत हो जाएगा पेड़ पौधा झाड़ी सब. बारिश होगा झमाझम, उसके बाद देखिए खूब पत्ते रहेंगे, और फिर जैसे जैसे ठंड आना शुरू होगा देखिए पतझड़ आना शुरू, पत्ता गिराना शुरू कर देगा. ठंड रहेगा पूरा, ठंड में पत्ता गिरा रहेगा, फिर जैसे ही बसंत ऋतु आएगा पत्ता उगना शुरू हो जाएगा. तो यानी एक ही जगह पर भी है तो भी अकॉर्डिंग टू द डिफरेंस इन अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर एंड टेम्परेचर, पानी और टेम्परेचर का फर्क होने से वो अपने आप में बदलाव करता है, पत्तों को गिरा देता है, फिर पत्तों को उगाता है. तो दिस इज ऑल पार्ट ऑफ अडेप्टेशन. अडेप्टेशन एक ऐसा गुण है, एक ऐसा लक्षण है, एक ऐसा प्रॉपर्टी है जो सभी जीव जंतुओं पेड़ पौधों को ईश्वर ने दिया है कि जैसे भी माहौल में रहेगा वो वहां अडेप्ट करने की कोशिश करेगा, नहीं कर पाते हैं तो वो मर जाते हैं, कर गया तो जीवित रह जाते हैं और वहां फलते फूलते हैं. जरूरी नहीं है कर पाए. अब हर कोई पेड़ पौधा आप यहां से ले जाइए सूखे जगह ले जाएगा, वो हो सकता है मर जाएगा, लेकिन कोई ऐसा भी हो सकता है जो सरवाइव कर जाए, और अगर वो कर जाएगा तो उसके फिर आगे परिवार उसका जीवित रहेगा वहां. समझ गए? तो ये एडेप्टेशन होता है जिसकी वजह से जीव जंतु हर तरह के माहौल में, हर तरह के टेम्परेचर या एनवायरमेंट में सर्वाइव कर पाते हैं. फुल स्टॉप. आगे लिखेंगे इसमें, अडेप्टेशन डज नॉट टेक प्लेस, डज नॉट टेक प्लेस इन अ शॉर्ट टाइम. Place in a short time. Because the abiotic factors, the abiotic factors of a region
factors of a region also change very slowly, यानी कहने की बात है कि जो अडेप्टेशन होता है वो बहुत छोटे समय में नहीं होता है, क्योंकि जो एबायोटिक फैक्टर्स होते हैं वो भी तेजी से बदलाव नहीं होता है। प्रकृति का ऐसा बनाया हुआ संतुलन है, बैलेंस है, कि कोई भी चेंज जो होता है वो धीमे धीमे होता है, पानी एकाएक से कहीं ऐसा नहीं रहेगा कि कल तक पानी एकदम भरा हुआ था और अचानक से सूख जाएगा। अगर पानी की कमी भी होगी वहां तो धीरे धीरे कम होना शुरू होगा, और धीरे धीरे होते होते बहुत सालों में जाके पानी इतना कम हो जाएगा कि सूख जाएगा। ऐसा नहीं कि आज लबालब भरा हुआ पानी था और अगले साल से सूख जाएगा बिल्कुल। तो या टेम्परेचर चेंज अचानक से बहुत नहीं होता है, ग्लोबल वार्मिंग भी हो रहा है तो क्या हो रहा है, धीमे धीमे हो रहा है। हम 50 साल का टारगेट लेके चल रहे हैं कि 50 साल 100 साल में टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, उसके अकॉर्डिंगली कैसे, क्योंकि चेंज होने में समय लगता है, हम लोग को भी अपनी आदतें बदलने में समय लगता है। तो एबायोटिक फैक्टर्स जो हैं, फिजिकल फैक्टर्स जो हैं, वाटर, एयर, हीट, टेम्परेचर, ये अचानक से नहीं बदल हो जाते हैं, धीरे धीरे बदलाव होता है। और इसीलिए जो अडेप्टेशन उसके अनुसार होता है जीव जंतुओं में वो भी बड़े धीरे धीरे होता है, फुल स्टॉप। जैसे मैंने आपको बताया, एक जिराफ का केस बताया कि जिराफ की गर्दन छोटी थी तो वो नीचे झाड़ियों से अपना जैसे बकरियां खाती हैं वैसे वो भी खाता था। तो ऐसा नहीं हुआ कि एक ही साल, दो साल, दस साल में अचानक सारे पेड़ के नीचे के पत्तियां गए, बल्कि धीरे धीरे जब पानी की कमी होने लगी तो धीरे धीरे पत्तियां कम होने लगी, नीचे ऊंचाई पर अब खत्म होने लग गई, थोड़ा ऊपर होते चली गई, उसका लेवल नीचे का कम होता चला गया, नीचे फिर कम, ऊपर ऊंचाई बढ़ती गई पत्तियों की। तो जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती गई वो भी अपना गर्दन खींचता था, उछलता था, खींचता था, तो धीरे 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 उसका भी गर्दन का ऊंचाई बढ़ता चला गया। और जैसे जैसे पेड़ पौधों का ऊंचाई बढ़ता गया या पत्तियां जो है नीचे के कम खत्म होकर ऊपर होती रह गई, तो वैसे वैसे उसका, और हजारों सालों में फिर उसका गर्दन, ऐसा नहीं कि 10 साल 50 साल में उसका गर्दन अचानक से लंबा हो गया और सारे लंबे पैदा होने लग गए, समझ गए। तो एबायोटिक फैक्टर्स जो हैं उनमें भी बदलाव धीरे धीरे आता है और उसी के अकॉर्डिंग अडेप्टेशन भी धीरे धीरे होता है, फुल स्टॉप। लिखिए, दोज ऑर्गेनिजम्स which cannot adapt to these changes die comma and only the adapted ones survive, adapted ones, O-N-E-S, यानी जिन्होंने adapt कर लिया, ones का मतलब जिन्होंने, जिन्होंने अडेप्ट कर लिया बस वही सर्वाइव करते हैं, अडेप्टेड वंस सर्वाइव। चलिए, वंस सर्वाइव, SURVIVE, सर्वाइव में एस यू होता है, सर्वाइव यानी कि वही जीवित रहते हैं, वही बचते हैं जो अपने आप को ढाल लेते हैं, अडेप्ट कर लेते हैं, अनुकूल बना लेते हैं नए माहौल के। जो नहीं अनुकूल बना पाते हैं वो बेचारे मर जाते हैं, फुल स्टॉप। ऑर्गेनिजम्स अडेप्ट टू डिफरेंट एबायोटिक फैक्टर्स
एबायोटिक फैक्टर्स इन डिफरेंट वेज. इन डिफरेंट वेज फुल स्टॉप. दिस रिजल्ट्स in a wide variety of organisms in different habitats अब कहा जा रहा है, नहीं हमेशा कैपिटल से नहीं लिखेंगे, जब था डेफिनेशन वहां बोला था, बाकी जगह हैबिटेट्स. चलिए ठीक है, ठीक. तो यहां कहा जा रहा है कि पहले तो आपको क्या कहा गया कि अडेप्टेशन जो है ये शॉर्ट टाइम में नहीं होता है. मैंने पहले भी बोला था लॉन्ग टर्म चेंजेस, जो लंबे समय के अंतराल में होते हैं चेंजेस, उनको अडेप्टेशन कहते हैं. शॉर्ट टर्म एक्लाइमेटाइजेशन होता है. जब ऐसे बदलाव होते हैं एबायोटिक फैक्टर्स में, तो केवल वही बच पाते हैं और वही सरवाइव कर पाते हैं. जो नहीं बच पाते, नहीं अडेप्ट कर पाते हैं, जो अडेप्ट कर लिया वो तो बच गया, जो नहीं अडेप्ट, अपने आप में बदलाव नहीं कर पाया, ढाल नहीं पाया, वो मर जाते हैं, सरवाइव नहीं कर पाते. ठीक है, कहते हैं कि जब आंधियां चलती हैं तो जो लचीले पेड़ होते हैं वो बच जाते हैं, जो ज्यादा सीधे तने रहते हैं वो गिर जाते हैं. तो यानी जो अपने आप को ढाल लिया, लचीला था, तो वो तो बड़ी बड़ी आंधियों को भी बर्दाश्त कर जाता है, फिर भी फिर से खड़ा हो जाता है. लेकिन जो ज्यादा तने रहते हैं, अडैप्ट रिजिड होते हैं, लचीले नहीं, फ्लेक्सिबल नहीं होते हैं, वो क्या होता है, आंधिया टूट के बिखर गए. इसी तरह जीव जंतु में कि बदलाव आया, तो बदलाव तो भाई कृष्ण को यही इतना संदेश दिया वहां अर्जुन को कृष्ण ने कि परिवर्तन ही संसार का नियम है. वही आप बायोलॉजी में पढ़ रहे हैं, चेंज इज इनएविटेबल, उसको कोई रोक नहीं सकता है. किसी में ऐसी ताकत न तो ईश्वर में है न किसी में. बदलाव तो होना ही है, लेकिन उस बदलाव के अकॉर्डिंगली जो अपने आप को ढाल लेगा वो एक अच्छा जीवन गुजार पाएगा, जो नहीं ढाल पाएगा मर जाएगा, नहीं सर्वाइव कर पाएगा. तो बायोलॉजी में भी यही है कि जो चेंजेस होते हैं, उन चेंजेस जो अपने आप को ढाल लिया वो सर्वाइव करेगा, जो नहीं ढाल पाया वो सर्वाइव नहीं करेगा. और ये चेंजेस धीरे धीरे होते हैं, अचानक से नहीं होते हैं. एंड क्या है आगे कि ऑर्गेनिजम्स अडैप्ट टू डिफरेंट एबायोटिक फैक्टर्स इन डिफरेंट वेज. अलग अलग फैक्टर्स में जो बदलाव होते हैं उसके अकॉर्डिंगली ऑर्गेनिज्म अलग ढंग से अडैप्ट करते हैं. जैसे कि टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है तो उसके लिए अलग तरह का चेंज होगा, अडेप्टेशन होगा. पानी कम होता जा रहा है उसके लिए अलग तरह का अडेप्टेशन होगा. मिट्टी में बदलाव आ रहा है उसके लिए अलग तरह का अडेप्टेशन आएगा. फूड में कमी आ रही है उसके लिए अलग तरह का बदलाव आएगा. वाटर में कमी आ रही है उसके लिए अलग तरह का बदलाव. तो अलग अलग एबायोटिक फैक्टर्स में जो चेंज होता है उसके अनुसार अलग अलग तरह के चेंजेस ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं. ठीक है, तो जैसे कि बहुत जगह रोशनी नहीं आती है, ठीक है, जहां धूप नहीं ज्यादा आती है वहां के पत्ते आप देखेंगे पेड़ों के बिल्कुल डार्क ग्रीन होते हैं. पहाड़ों में जाइए उस साइड में जिधर धूप वगैरह नहीं आती, देखेंगे उधर के पत्ते बहुत डार्क ग्रीन होंगे. जिधर धूप आती है उधर देखेंगे लाइट ग्रीन होगा. ठीक है, जहां देखिएगा धूप कम आती है वहां बहुत ऊंचाई तक पेड़ पौधे उगते हैं. जहां खूब धूप होगी वहां नीचे नीचे जमीन पर ढेर सारे फैले हो जाएंगे. ठीक है, जहां बारिश खूब होती है वहां के पेड़ पौधों की लकड़ियां बहुत कड़ी होती हैं, हार्ड होती हैं और टेम्परेचर होता है. जहां बारिश न के बराबर कम होती है वहां की लकड़ियां मुलायम होती हैं.
कलर में भी उनका भी डार्क और लाइट होता है, जितनी गर्मी जहां धूप ज्यादा रहे उनका लकड़ियों का कलर डार्क होता है। अफ्रीका का वुड्स देख लीजिए, डार्क महोगनी एबनी सब डार्क कलर के होते हैं, हमारे यहाँ टीक सागवान ये सब कलर लकड़ी डार्क होता है। और जो इसमें कम गर्मी में होते हैं उनके लकड़ियों को देखिए सफेद है, सब जो एकदम सफेद सफेद लकड़ी रहेगा, लाइट कलर है। सब जगह यही होता है, सब जगह यही नहीं मिलनी नहीं होता है, उसका नाम कुछ और वहाँ होता है, लेकिन वहाँ भी सेम फिलोसफी सेम तरीका। तो अलग अलग एबायोटिक फैक्टर्स आप देखिए, बहुत सारे एबायोटिक फैक्टर हैं, रॉक है, सॉइल है, एयर है, वाटर है, लाइट है, टेम्परेचर है, विंड है, प्रेशर है, एसिडिटी वहाँ के सॉइल का, फिर सॉइल में अलग अलग बहुत सारी चीज़ें हो जाती है, बहुत सारी बातें होती हैं। अब देखिए कि पहाड़ों पर जहाँ बर्फ ज़्यादा गिरती है तो पेड़ कैसे हो जाते हैं, ट्रायंगुलर ट्रीज हो जाते हैं, कोनिकल हो जाते हैं। हमारे यहाँ कैसे होते हैं, बिल्कुल गोल फैले हुए रहेंगे। पहाड़ों में आप देख लीजिए एक भी फैला हुआ पेड़ आपको नहीं दिखेगा जहाँ बर्फ गिरती हो। ठीक है, बहुत सारे हैं, अभी तो डिटेल में जाएंगे तो फिर बहुत इसमें काफ़ी एडवांस। और बताया आपको जहाँ बारिश कम होती है, जहाँ बारिश गर्मी ज़्यादा रहेगी वहाँ उसके लेयर के नीचे थोड़ा सा चिकना चिकना सा रहता है ताकि वो पानी को ज़्यादा सूखने न दे, अब्जॉर्ब ना होने दे, गर्मी से भी बचाता है, वैक्स का कोटिंग रहता है, चिकना पदार्थ का कोटिंग रहता है। एनीवे, सो हमने देखा कि अलग अलग फैक्टर्स जो हैं एबायोटिक फैक्टर्स, उनमें अगर बदलाव होता है तो उसके अकॉर्डिंगली अलग तरह के बदलाव होते हैं ऑर्गेनिज्म में। इसीलिए अलग अलग जगहों पर अगर हम देखते हैं तो बहुत ज़्यादा वैरायटी हो गया अलग अलग तरह जगहों में पाए जाने वाले जीव जंतुओं। जहाँ खाने के लिए खूब शिकार करने के लिए जीव, तो वहाँ देखिए बड़े बड़े मांसाहारी जीव जंतु हैं और उनके दांत बड़े बड़े नुकीले पंजे, बड़े बड़े नुकीले पंजे होते हैं ताकि वो आसानी से शिकार कर सकें, फुर्तीले भागने वाले होते हैं। और जिसको हाथी है, जिसको घास फूस खाना था, ईख गन्ना का तोड़ के खाना था, डाल टहनियाँ तोड़ के खानी थी, उसको भगवान ने सूंड दे दिया कि लंबा लंबा सूंड दे दिया कि ऊंचा वो लपेट के तोड़ के खा सके, अपना पेट भर सके। शेर को देखिए फुर्ती दे दिया, नुकीले दांत दे दिया शेर को, बाघ को पंजे दे दिया बिल्कुल कि चीर सके किसी भी चीज को आसानी से, तेजी से भाग के शिकार कर सके। तो शेर को अगर दिया तेजी से भागने के लिए, तो हिरण को भी दिया लंबे लंबे पैर कि वो तेजी से भाग के बचाव भी कर सके अपनी। ठीक है, हाँ, दोनों को दिया, खाली मारने वाले को नहीं बचने वाले को भी दिया। ईल, ईल एक जो फिश होती है स्नेक की जैसी, बहुत उसका शरीर इतना मुलायम होता है कि आप उसको ऐसे दबा भी दीजिएगा तो उसका शरीर फट जाएगा, बहुत ही सॉफ्ट होता है, लेकिन इतना जो कमजोर है कि जो हल्का सा किसी भी चीज से टकरा गया रगड़ा गया तो मर जाएगा। तो उसको क्या दे दिया, उसकी पूंछ में 440 वोल्ट का करंट दे दिया, कोई उसके नजदीक जाए देखिए मार देगा करंट, मर जाएगा वहीं, यस डेफिनेटली मरेगा। यस, तो ईल खाया जाता है? नहीं, खाया नहीं जाता है, पकड़ना उसको छूना ही खतरनाक है, तो खाया कहाँ से जाएगा, खाया नहीं जाता है। उसको पकड़ने को टेक्निक होगा? नहीं, पकड़ने का तो टेक्निक है जो है। तो कहने का मतलब कि जो जैसा जंतु है, सांप को भगवान ने जहर दे दिया, शाही को कांटे दे दिया, कछुए को सेल दे दिया, स्नेल को सेल दे दिया, ये सब क्या है, अडेप्टेशन है, वो जीवित रह सके अपने आप को बचा सके। इंसान को कर लीजिए, इंसान तो सब जगह काबिज हुआ पड़ा है, इंसान को बचाओ तो दूसरों को खाने में लगा हुआ है, इसको कहाँ कोई नुकसान है, सबको मार के और नष्ट करने में तबाह करने में तो इंसान लगा हुआ है। ठीक है, इसको दिमाग दे दिया जहां जिससे खतरा है उससे बचने के लिए। सो वी सी दैट different types of changes in abiotic factors produce different changes in the organism bodies of the organism. तो इसीलिए हम देखते हैं कि अलग अलग तरह के habitat में पाए जाने वाले जानवरों की में इतना ज़्यादा variety, इतना ज़्यादा difference होता है।
कुत्तों को ले लीजिए, गर्मियों में यहाँ रहने वाले कुत्ते देखिए एकदम छोटे छोटे बाल होंगे, पहाड़ों में चले गए कुत्ते देखिए एकदम भालू की तरह बाल होते हैं उनको, क्योंकि उनको ठंड में वहां रहना है, यहाँ तो गर्मी, यहाँ बाल रहेगा तो भाई वो ऐसे ही मर जाएगा गर्मी से, ठीक है। वहाँ यहाँ देखिए गर्मी से बेचारा जीव निकाल के हाँफता रहता है, वहाँ देखिए उसको हाँफने आफने का कोई जरूरत नहीं, मुंह बंद ही रखता है, ज़्यादा हाँफेगा तो जम जाएगा उसका मुंह ठंड से, तो मुंह बंद रहेगा उसका, वो कभी नहीं हाँफेगा, ठीक है। तो इसी तरह से तो अलग अलग हम देख, इसलिए अगर हम दुनिया भर घूमें तो देखें कि अलग अलग परिवेश में, अलग अलग माहौल में, जीव जंतुओं में कितनी ज़्यादा विविधता है, पेड़ पौधों में, जीव जंतुओं में, मनुष्यों में, उनके शरीर में, उनके जीने के तौर तरीके में, उनके चाल ढाल हर तरह का, उसमें बहुत ज़्यादा, इसीलिए ये दुनिया में जो डाइवर्सिटी इतनी ज़्यादा है उसका रीज़न यही है, डिफरेंस इन द एबायोटिक फैक्टर्स। ज्योग्राफी में अपने पढ़ा है आपने, अलग अलग टेम्परेचर जोन्स, अलग अलग जहाँ टेम्परेचर अलग होता है, सनलाइट अवेलेबिलिटी अलग है, वाटर अलग है, विंड्स का अलग है, सब अलग है, तो इसलिए इतना ज़्यादा तरह तरह के लोग पाए जाते हैं। ओके, सो दिस इज द रीजन व्हाई देर इज सो मच डाइवर्सिटी, देर इज सो मेनी वेराइटी इन द ऑर्गेनिजम्स। सो दिस कंप्लीट्स दिस टॉपिक, दैट वॉज अडेप्टेशन एंड हैबिटेट, किस तरह से इन दोनों का आपस में संबंध है, अडेप्टेशन का और हैबिटेट का। हैबिटेट क्या है आपने समझ लिया, अडेप्टेशन क्या है आपने समझ लिया, और अलग अलग हैबिटेट या हैबिटेट में चेंज होने से किस तरह से अडेप्टेशन होता है ये भी आपने समझ लिया। नाउ इन नेक्स्ट क्लास वी विल बिगिन अ न्यू टॉपिक, वी विल स्टडी सम डिफरेंट, नहीं लेसन अभी कंप्लीट नहीं है, लेसन बड़ा है। वी विल नाउ स्टडी सम डिफरेंट टाइप ऑफ हैबिटेट्स एंड द फीचर्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स फाउंड देयर, दैट विल बी द नेक्स्ट लेक्चर, टुडे इट इज फिनिश्ड।